गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। आई होप वी आर लाइव। गुड मॉर्निंग, टेल मी इन द चैट बॉक्स हाउ मेनी पीपल आर देयर हु आर वेटिंग। यस यस, वी आर लाइव। ओके, दैट्स कूल। गुड मॉर्निंग देवराज, गुड मॉर्निंग बेटा। हेलो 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 हेलो, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग ऑल। अरे यार, कल डाउट सेशन नहीं हुआ, देर वॉज सम टेक्निकल प्रॉब्लम। एवरीथिंग वॉज प्लान्ड, आई वॉज सपोज टू कम एट 6 शार्प एट 6, बट ड्यू टू सम टेक्निकल ग्लिचेस यस्टरडे सेशन वी हैड टू कैंसल। बट कोई दिक्कत नहीं है, वी आर वर्किंग ऑन दैट। Soon, very soon, I'll be taking that 6 p.m. wala classes. Sorry for keeping you people wait. But don't worry, 6 p.m. wale slot pe, we will definitely start that live doubt session. Special classes definitely lenge. We are working on that. Hello, hello, hello. Yes, Devraj, Ganesh, Ram Kumar, so many people are there. Just tell everyone that live session has started. अपने सारे दोस्तों को बता दीजिए, juniors को बता दीजिए that Vishwajit Verma has come. And today we are going to see inversion of single slider crank mechanism. I think मैंने आप लोगों से कल बात की थी, इन्वर्जन्स के सिर्फ नाम बताए थे। आई जस्ट टोल्ड यू व्हाट आर द नेम्स ऑफ दोज इन्वर्जन्स, एंड टुडे वी आर गोइंग टू फील, टुडे वी आर गोइंग टू डू एनालाइज दोज इन्वर्जन्स। एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से दिस टॉपिक इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सर टॉम कितने दिन में खत्म हो जाएगा? बेटा इट हैज स्टार्टेड एंड इट इज गोइंग ऑन इन फुल स्विंग, वेरी सून इट विल बी ओवर, वेरी सून इट विल बी ओवर। Approximately 70 to 75 hours I am going to take. Already we have covered 12 lecture. This is our 13th lecture. So, बहुत fast way में हम लोग जा रहे हैं. Very soon, October में, mid of the October, I am trying कि 15th, 20th of October तक हम लोग ये course खत्म कर दें. नीरज सिंह, mechanism के बाद कौन सा chapter होगा? Mechanism बेटे बहुत बड़ा chapter है. First we will see all the mechanisms, then we will talk about velocity analysis of these mechanisms, then we will see acceleration analysis. Already syllabus मैंने discuss किया है कि किस तरीके से हम लोग आगे move करने वाले हैं, mechanism के बाद velocity analysis and then we will see acceleration analysis. फिर हम लोग enter करेंगे gear chapter में, gear and then gear train. Slowly पूरा syllabus cover होगा, don't worry about that. Thank you Harsh. Yes, so I think enough people are there. We can start today's session, today's live session. I think I am audible to everyone clearly. चलिए तो आज का session start करते हैं। कुछ बच्चे नए हैं जो आज पहली बार इस session में आए हैं, let me introduce myself. Yes, Dhananjay ji has joined. Yes. Start. We are going to start the session. Whatever doubts you are going to feel, beta, live session soon, very soon I will start. We are working on that technical problem. Yesterday we had a technical problem. That's why 6 p.m. ka jo slot session tha, wo continue nahi kar paaye. Don't worry about that. Very soon I will announce ki main kab se wo session lene wala hoon. To chaliye aaj ka session start karte hain. नमस्कार, मैं हूं विश्वजीत वर्मा, नाम आप लोगों ने सुना ही होगा। आई एम IIT मुंबई एलुमिनी, विश्वजीत वर्मा इज माई नेम। IIT मुंबई एलुमिनी 2014 बैच MTech. आई हैव कंप्लीटेड माई मास्टर्स फ्रॉम IIT मुंबई इन 2014 से लेकर अब तक मैं गेट एंड IES के लिए पढ़ा रहा हूं।
For last 6 years, I am teaching for GATE and IAS. Subjects जो मैं लेता हूं, those subjects are going to be theory of machine, strength of material, production technology and material science. ये सारे के सारे subjects I am going to teach on this platform, Unacademy के platform पे मैं सारी बातें करने वाला हूं. अच्छा, ये वो सारे subjects, theory of machine, SOM, production material science, these are all the subjects जिसके बारे में students have a mentality during at least in their graduation time they have mentality कि सर ये बहुत tough subject होने वाले हैं, ये हमारी बस के बात नहीं है, ये हमें समझ में नहीं आने वाला है. एंड यही वो सब्जेक्ट्स हैं जिसकी वजह से मैकेनिकल को वन ऑफ द टफेस्ट इंजीनियरिंग ब्रांचेस में काउंट किया जाता है. बट डोंट वरी, बिकॉज मैं यहां पर हूं, आई एम गोइंग टू डील विद ऑल दीज सब्जेक्ट्स. थ्योरी ऑफ मशीन भी मैं स्टार्ट कर चुका हूं, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल वेरी सून वी आर गोइंग टू स्टार्ट, देन वी विल कवर प्रोडक्शन एंड मटेरियल साइंस ऑल्सो. सब्जेक्ट टफ है, बोरिंग है, ये सारी बातें आप दिमाग से निकाल दीजिए. यू आर गोइंग टू एंजॉय ईच एंड एवरी बिट ऑफ दीज सब्जेक्ट्स. अच्छा, करना क्या है, करना क्या है, दैट इफ यू वॉन्ट टू स्टडी, इफ यू वॉन्ट टू एंजॉय ऑल दी सब्जेक्ट्स, तो आपको अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना होगा. बिकॉज बेटे मेरी कुछ क्लासेस यूट्यूब में होंगी विच इज गोइंग टू बी एब्सोल्युटली फ्री फॉर यू पीपल, बट सम ऑफ माई क्लासेस विल बी ऑन अनअकैडमी प्लस. सो डोंट मिस एनी ऑफ दीज क्लासेस. फॉर दैट यू हैव टू ज्वाइन अनअकैडमी प्लस. एंड जिस समय आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको ये कोड यूज करना है VERMA. While getting subscription, you have to use this code. जैसे ही आप ये कोड यूज करते हैं, my all these subjects will be open for you. सारे subjects आप मुझसे पढ़ सकते हैं. बात समझ में आ रही है? अच्छा, ना सिर्फ मेरे सब्जेक्ट, देर आर सो मेनी अदर एक्सीलेंट एक्सीलेंट टीचर, वन ऑफ द टॉप मोस्ट टीचर्स ऑफ इंडिया, दे आर गोइंग टू टेक क्लासेस ऑन अनअकैडमी. सो आप विश्वजीत वर्मा सर के भी लेक्चर्स पढ़ सकते हैं, और बाकी हिंदुस्तान में किसी भी टीचर का आप नाम लीजिए, वो अनअकैडमी में आपको मिल जाएंगे, आप उनके भी लेक्चर्स अटेंड कर सकते हैं. क्लियर है आपको? थर्मो यहां समझ नहीं आ रही, आप यहां से पढ़ सकते हैं. यहां भी नहीं आ रही, आप यहां से पढ़ सकते हैं. आपको मशीन डिजाइन यहां समझ नहीं आ रही, यहां से पढ़ सकते हैं. यू आर गोइंग टू हैव सो मेनी ऑप्शंस. बात समझ में आ रही है? सो सिर्फ एक ही विंडो है आपके पास, दैट यू आर गोइंग टू, you have to use this code VERMA. जैसे ही आप ये VERMA code use कर लेते हैं, Unacademy का बहुत बड़ा खजाना आपके लिए open हो जाएगा. अच्छा, those people who are coming for the very first time on this YouTube channel, let me tell what are the benefits of Unacademy Plus. Unacademy Plus के ये सारे इतने मस्त मस्त benefits हैं. First of all भैया, you are going to have all the live classes, चाहे वो YouTube में हो रही हो, special session हो रहा हो, whether it is in Plus. No live class you are going to miss. सारी live classes का access आपको मिल जाता है. In case if somebody has missed any of these live session, किसी भी मजबूरी से हो सकता है, तो ये जो live classes हैं, but these will be available in the recorded format. आप इसको बाद में भी जाके देख सकते हैं, multiple times देख सकते हैं. There is no restriction कि आप इसको सिर्फ दो बार तीन बार, जब तक समझ में नहीं आ रहा है तब तक आप इसको देखते रहिए. जब तक आपको feeling ना आ जाए तब तक you can repeat these things. On the other hand, you are going to have access to the test series, one of the very important feature. Unlimited practice you can do, and whatever courses are going to be there, those will be very much structured. Schedule will be very, very, very well structured. कुछ भी random नहीं होगा कि आज हमने ये topic start कर दिया, कल वो topic start कर दिया, ठीक है बीच में ये start कर दिया. सारी चीजें बिल्कुल structured manner में होंगी. अच्छा, ये तो हो गए Unacademy Plus के benefits. If you can afford, थोड़ा सा a little bit costlier, but Iconic has some unique feature over this plus. देखो, plus में जितने features आपको मिल रहे हैं, iconic if you are going to take, iconic में वो सारे features तो cover होते ही हैं. साथ ही साथ you are going to get this personal coach वाला benefit. This is very beautiful thing which is associated with this iconic feature. Personal coach कौन होता है? This personal coach is going to be anyone. ये जो educators यहाँ पर आपको मिल रहे हैं, इसी में से कोई एक बंदा आपके लिए personal coach allot किया जाएगा. हो सकता है somebody who has already, if not educator, so somebody who has already cleared GATE and IAS with good rank, यानी कि जिस phase of life से आप अभी गुजर रहे हैं, उस phase of life में अच्छे achievements करने वाले लोग आपके personal coach होने वाले हैं. Whatever problems you are having, देखो, many students get this thing in their mind, जैसे जैसे exams close आएगा, you will get a feel, कि अरे नहीं नहीं नहीं, I think मेरा preparation enough नहीं है, I think कॉन्फिडेंस लूज कर रहे हैं, आई थिंक जो मैंने पढ़ा था अप्रैल में, मई में, जून में, शायद वो मैं फरवरी में भूल रहा हूं.
सो वेन एवर यू आर गेटिंग सच काइंड ऑफ डाउट्स कि सर अब व्हाट शुड बी माय प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, क्या करें, कौन सी बुक फॉलो करें, टेस्ट सीरीज में नंबर कमाए हैं, व्हाट शुड आई डू, ये सारी चीजें ये पर्सनल कोच आपको टाइम टू टाइम हेल्प करते रहेंगे। एक और बड़ा फीचर है इंजीनियरिंग सर्विसेज मेंस के क्वेश्चन आंसर्स की प्रैक्टिस आपको मिल जाती है अगर आप आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं। स्टडी प्लानर यू आर गोइंग टू गेट एंड एवरी मोमेंट जब भी आपको लगेगा कि यू आर फीलिंग डिफिकल्ट सो एक्सपर्ट गाइडलाइंस विल बी देयर विद यू। अच्छा व्हाइल टेकिंग सब्सक्रिप्शन आइदर यू हैव टू गो फॉर प्लस और यू हैव टू गो फॉर आइकॉनिक। देखो 1 month, 3 month, 6 month, 12 month, 24 month, देखो बहुत सारे सब्सक्रिप्शन के मॉड्यूल्स अवेलेबल है, बट आई विल नॉट रिकमेंड कि आप ये छोटे छोटे से पैक लो, छोटा रिचार्ज नहीं करना है आप। अरे यार बड़ी चीजें कर रहे हैं भाई, गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ESE की प्रिपरेशन कर रहे हैं, लाइफ चेंजिंग एग्जामिनेशन है बेटा ये, लाइफ चेंजिंग एग्जामिनेशन। सो बड़ी चीजों की प्रिपरेशन के लिए आपको थोड़ा सा वक्त चाहिए होता है। आई विल रिकमेंड कि आप या तो 12 month या फिर 24 month का ही प्लान लीजिएगा। राधे राधे बॉबी जी, प्लस का सब्सक्रिप्शन फॉर 12 month इफ यू आर गोइंग टू टेक एंड इफ यू हैव यूज दिस कोड VERMA तो फिर ये जैसे ही आप कोड यूज करेंगे फीस विल रिड्यूस बाय अ ड्रास्टिक अमाउंट एंड इट विल जस्ट कॉस्ट यू अराउंड 22,500 रुपीज। बात समझ में आ रही है। एंड इज आइकॉनिक इफ यू आर गेटिंग सब्सक्रिप्शन ऑफ आइकॉनिक यूजिंग दिस कोड VERMA, जैसे ही आप ये कोड यूज करते हैं इसका भी फीस रिड्यूस होकर 40,500 रुपीज हो जाता है फॉर 12 month। बस और जितना बड़ा सब्सक्रिप्शन आप लेंगे सपोज इफ यू हैव टेकन 24 month तो कॉस्ट पर मंथ और भी कम हो जाता है। कॉमन सेंस वाली बात है। जिन बच्चों को लग रहा है कि सर स्टिल दिस वी वांट टू ज्वाइन प्लस और आइकॉनिक बट सर दिस फीस इज अ लिटिल बिट ऑन हायर साइड, डोंट वरी वी ऑल्सो हैव दिस EMI वाला ऑप्शन, आप इसको भी यूज कर सकते हैं। आप वन टाइम पे कर रहे हैं या EMI में पे कर रहे हैं डजंट मैटर, बस आपको यह ध्यान रखना है कि VERMA दिस लवली कोड यू हैव टू यूज। क्लियर है बेटा। चलिए नाउ वी कैन स्टार्ट टुडेज टॉपिक जिसके लिए मैं यहां पर आया हूं, जिसके लिए आप लोग वेट कर रहे हैं। आर यू पीपल एक्साइटेड इनफ कि सर अब हम बात कर सकते हैं क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म के बारे में। एनर्जी नहीं दिख रही है, सब सो गए। यस महेश जी योर सजेशन इज नोटेड। यस महेश जी योर सजेशन इज नोटेड। बेटे मजबूरी है, वी कैनॉट टेक दिस एंटायर क्लास इन कंप्लीट हिंदी और इन कंप्लीट इंग्लिश। क्लियर है। आई विल ट्राई कि सर दिस क्लास का मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन इज गोइंग टू बी हिंदी प्लस इंग्लिश। Whatever technical things I am going to discuss, those technical things are going to be in English. But few filler things I will have to use in Hindi. Otherwise, I have to entertain both these students. My lovely students from South, those have a little bit understanding issue with this Hindi wala language. And then we are having some of my students which are comfortable with Hindi. Somebody is saying Urdu. Subhanallah, kya baat hai? So, don't worry. This is my promise to everyone that technical part you are not going to miss because of this English-Hindi wala issue. Whatever technical things, whatever conceptual thing I will tell, I will repeat this in Hindi as well as in English also. Clear? You have come here. Now it's my responsibility to take care of each and every student from each and every corner of India. Don't worry about that, beta. Chaliye. Yes. I can feel the energy. I can feel the josh. Let's start today's session. Bete. Now, for a moment, stop chatting. Ab chatting mein koi baat nahin hogi. Now, entire focus on the board. लास्ट क्लास में क्या डिस्कस किया है? इन द लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड सिंगल स्लाइडर
crank mechanism. Why this is single slider and why we are using this crank word? What are the conditions for getting crank here? Those all things we have already discussed. But I hope sab bachchon ko ye baatein clear ho gayi hongi. Clear hai. Acha, we have also discussed different inversions. Different inversions we have also discussed. I just told you certain names. Ki bete, if we are fixing cylinder, we are going to get these kind of mechanisms. Cylinder fix kar rahe hain. So this kind of motion you are going to get. And where this is going to be used. Hana? Either you can make IC engine out of that or you can make compressor out of that. Cylinder fix kar rahe hain. So you can make IC engine or compressor out of that. सेकेंड थिंग हम लोगों ने क्या फिक्स किया था फिर आपने फिक्स किया था यू हैव फिक्स्ड द शॉर्टेस्ट लिंक विच इज योर क्रैंक इफ यू हैव फिक्स्ड क्रैंक क्या मिलेगा इफ यू हैव फिक्स्ड क्रैंक यू विल गेट आइदर विटवर्थ क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म और यू कैन ऑल्सो मेक रोटरी सिलेंडर इंजन आउट ऑफ दैट थर्ड इन्वर्जन कनेक्टिंग रॉड इफ यू हैव फिक्स्ड कनेक्टिंग रॉड और कपलिंग रॉड इफ यू हैव फिक्स्ड दैट कनेक्टिंग रॉड और कपलिंग रॉड यू आर गोइंग टू गेट क्रैंक रॉकर टाइप ऑफ मोशन And practical use कहां पर करते हैं practically we are going to use this in crank and slotted lever quick return motion mechanism बात समझ में आ रही है last inversion was when we have fixed slider if you have fixed slider तो फिर जो mechanism बनता है that is going to be your hand pump आप इसको hand pump की तरह use कर सकते हैं we are familiar with the name Now I am going to discuss two very important mechanisms. All these mechanisms I will show, but analysis I will do only for few mechanisms which are generally asked in gate. ठीक है? Syllabus से बहुत ज़्यादा इधर उधर नहीं जाएंगे. देखिए, I have said एक तो quick return motion mechanism था, which was crank and slotted lever quick return motion mechanism another quick return motion mechanism was Whitworth quick return motion mechanism ye ek naya naam aapne suna hai what is this quick return motion mechanism QRMN ka matlab hai this is quick quick Return motion mechanism. Look here. क्या मतलब होता है quick return motion mechanism का And I have given two types of quick return motion mechanism in front of you. Out of the दोनों दिखाऊंगा I will show these both mechanism to you. Analysis भी इनकी करेंगे But before starting itself, I am saying ki bete, this crank and slotted lever quick return motion mechanism is one of the best quick return motion mechanism. Market mein jitni bhi quick return motion mechanism available hai, I am talking about these two mechanisms. Out of these two mechanisms, this crank and slotted lever wala ko, I have said that this is one of the best quick return motion mechanism. Isko main kyun best bol raha hoon? Why I am saying that this is best? Ye aapko thodi der baad pata chal jayega. At the end of this lecture, you will come to know that why I have said that this is going to be best. Clear hai beta? Let us start discussion of crank and slotted lever quick return motion mechanism. Bahut dhyan se dekhiyega. Kya fix kar rakha hai meri jaan? You have fixed connecting rod ko fix kar rakha hai and which kind of motion you are going to get crank rocker type ka motion aapko milta hai acha let me show it kaisa dikhai padega you are going to have first of all I will show mechanism and then we will go to reality wala part single slider crank mechanism ka काइनेमेटिक चेन आई एम गोइंग टू शो कैसा नजर आता है दिस लुक्स लाइक यू आर गोइंग टू हैव दिस इज सिलेंडर बेटा सिलेंडर के साथ टर्निंग पेयर बनाता हुआ यू आर गोइंग टू हैव अ क्रैंक के साथ टर्निंग पेयर बनाता हुआ यू आर गोइंग टू हैव दिस इज गोइंग टू बी कनेक्टिंग रॉड एंड कनेक्टिंग रॉड के साथ में टर्निंग पेयर बनाता हुआ यू आर गोइंग टू हैव दिस इज गोइंग टू बी स्लाइडर बेटा आई होप एवरीवन इज क्लियर देयर आर फोर लिंक्स अच्छा विच लिंक यू हैव फिक्स्ड बेटा
यू हैव फिक्स्ड हेयर कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड को आपने फिक्स कर रखा है, फिक्स कर देते हैं कनेक्टिंग रॉड, दिस इज द कनेक्टिंग रॉड विच यू हैव फिक्स्ड, क्लियर है। लेट मी गिव सर्टेन नेम, दिस इज फिक्स्ड वाले को ऑलवेज वी आर गोइंग टू कॉल दैट फिक्स्ड वाला इज ऑलवेज लिंक नंबर वन बेटा। सो ये लो, दिस इज योर लिंक नंबर वन, ये लिंक नंबर वन है, दिस इज लिंक नंबर टू, दिस इज लिंक नंबर थ्री, लिंक नंबर फोर, मस्त लिंक नंबर फोर। अच्छा लुक हियर बेटा, शॉर्टेस्ट के शॉर्टेस्ट लिंक, दिस इज क्रैंक इज द शॉर्टेस्ट लिंक, शॉर्टेस्ट के एडजेसेंट वाला यू हैव फिक्स्ड, तो व्हेनेवर शॉर्टेस्ट के एडजेसेंट वाला इज फिक्स्ड यू आर गोइंग टू गेट क्रैंक रॉकर मैकेनिज्म, क्रैंक रॉकर मैकेनिज्म मिलेगा। विथ शॉर्टेस्ट वाला तो पूरा घूम जाएगा, द शॉर्टेस्ट लिंक विल हैव कंप्लीट रोटेशन, दिस इज गोइंग टू बी हैव एज क्रैंक, एंड दिस लिंक नंबर टू ये कंप्लीट रोटेशन नहीं कर पाएगा, इट इज गोइंग टू हैव ऑसिलेशन, पार्शियल रोटेशन करने वाला है, क्लियर है बेटा। सो दिस लिंक फोर इज गोइंग टू बी हैव एज क्रैंक एंड दिस लिंक नंबर टू इज गोइंग टू बी हैव एज रॉकर। लिंक टू सॉरी लिंक फोर Which is जिसको मैं बोल रहा हूं, this is crank. So this link four जो है, ये about the center, it is going to have must complete rotation. ऐसा must complete rotation करेगा ये. And when this link four is going to have rotation, link two में आपको oscillations दिखाई पड़ रहे होंगे. बात समझ में आ रही है? Mechanism कैसी होने वाली है? Earlier I have shown kinematic chain. Kinematic chain का कोई एक link you have fixed. Now this is mechanism. What kind of motion you are going to get, ये बात आपको यहां से समझ में आ गई है, क्लियर है। अच्छा अच्छा, using this motion, in reality, I am going to make quick return motion mechanism out of that. बात समझ में आ रही है? ये क्या है बेटा? This is concept, this is science. You have got a concept कि सर सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म में इफ आई एम फिक्सिंग कनेक्टिंग रॉड विच काइंड ऑफ मोशन आई विल गेट, ये आपको पता चल चुका है। अब प्रैक्टिकली हाउ यू वांट टू यूटिलाइज दैट, दैट इज अप टू यू। एंड ये चीज सबको पता है दैट व्हेनेवर वी कन्वर्ट कॉन्सेप्ट इनटू रियलिटी, साइंस इनटू इंजीनियरिंग, आई विल हैव लिबर्टी कि मैं लिंक्स के शेप साइज चेंज कर सकता हूं अकॉर्डिंग टू मी, अकॉर्डिंग टू द नीड आई विल चेंज शेप ऑफ सर्टेन लिंक, जैसी मेरी रिक्वायरमेंट होगी आई विल कीप ऑन चेंजिंग द शेप, बट दिस मैकेनिज्म एंड दिस मशीन विच आई एम गोइंग टू मेक हियर, दीज टू थिंग्स आर एग्जैक्टली सेम, ये आपको पता होना चाहिए इफ यू वांट टू क्रॉस चेक कि सर ये जो डायग्राम बनाया है मैकेनिज्म एंड दिस मशीन वेदर दे आर एग्जैक्टली सेम और नॉट, ये चीज अगर आपको क्रॉस चेक करनी है, जस्ट चेक वन थिंग कि भाई हेयर वी आर हैविंग फोर लिंक्स, यहां भी मेरे पास फोर लिंक्स होंगे, here I am having three turning pair, one sliding pair, here also I will have three turning pair and one sliding pair, I will maintain sliding pair between link number 2 and 3, look here, yahan par situation kya hai, exactly same thing I am going to make, aap sirf ye check kar lena ki there are going to be four links and link 2 3 ke beech mein, link number 2 and link number 3 ke beech mein we are going to have sliding pair beta, link 2 and 3 ke beech mein we are going to have sliding pair, all other we are going to have टर्निंग पेयर किसके बीच में बेटा, लिंक 3 एंड 4 के बीच में ये मस्ट टर्निंग पेयर, लिंक 3 4 के बीच में टर्निंग पेयर है, लिंक 4 एंड 1 के बीच में ये टर्निंग पेयर है, लिंक 4 एंड 1 के बीच में टर्निंग पेयर है, लिंक नंबर 1 एंड 2 के बीच में टर्निंग पेयर है, ये टर्निंग पेयर है, लिंक नंबर 1 एंड 2 के बीच में वी आर हैविंग टर्निंग पेयर, बात समझ में आ रही है, क्लियर है। मैकेनिज्म इफ यू आर कंफर्टेबल, नाउ आई कैन शो यू क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म, नाउ आई कैन शो यू रियलिटी हियर, लुक हियर बेटा, बहुत ध्यान से देखिएगा, फर्स्ट आई विल मेक लिंक नंबर 1, फिक्स लिंक है, लिंक का शेप एंड ओरिएंटेशन मेंटली रेडी हो जाइए, लिंक का शेप ओरिएंटेशन आई एम गोइंग टू चेंज, जस्ट ये चेक कर लीजिएगा, फोर लिंक्स, थ्री टर्निंग पेयर, वन स्लाइडिंग पेयर एंड स्लाइडिंग पेयर आई विल मेंटेन बिटवीन लिंक नंबर 2 एंड 3, दैट्स इट। लुक हियर केयरफुली, लिंक नंबर वन विच इज फिक्स लिंक, लेट मी मेक फिक्स लिंक,
दिस इज फिक्स्ड लिंक बेटा, दिस इज फिक्स्ड वाला लिंक। लिंक वन के एक एंड पे यू आर हैविंग क्रैंक, लिंक वन के एक एंड पे यू आर हैविंग लिंक नंबर फोर विच इज क्रैंक। लेट मी मेक क्रैंक ओवर हियर, दिस इज क्रैंक बेटा, दिस इज छोटू क्रैंक। अच्छा, लिंक वन के अदर एंड पे यू आर हैविंग लिंक नंबर टू विद द हेल्प ऑफ टर्निंग पेयर। लिंक वन के अदर एंड पे यू आर हैविंग लिंक नंबर टू, इट इज ऑल्सो मेकिंग टर्निंग पेयर। सो लेट मी मेक लिंक नंबर टू। अच्छा, लिंक नंबर टू को आई एम गिविंग सर्टेन शेप, लिंक नंबर टू को आई एम मेकिंग एज अ स्लॉटेड लिंक, स्लॉटेड लिंक। बहुत ध्यान से देखिएगा, दिस इज माई लिंक नंबर टू बेटा, दिस इज माई लिंक नंबर टू। ओके ओके, दिस इज द स्लॉटेड लिंक विच आई हैव मेड हियर, दिस इज द स्लॉटेड लिंक विच आई हैव मेड हियर बेटा। बहुत ध्यान से देखिएगा। अच्छा, हेयर ऑल्सो आई एम हैविंग टर्निंग पेयर। बहुत ध्यान से देखिए, सबसे पहले मैंने क्या बनाया था, आई हैव मेड दिस इज लिंक नंबर वन विच इज गोइंग टू बी फिक्स्ड, विच इज गोइंग टू बी फिक्स्ड। फिक्स कर देते हैं, ये है मेरा फिक्स्ड लिंक, दिस इज फिक्स्ड लिंक, लिंक नंबर वन, दिस इज माई लिंक नंबर वन। लेट मी राइट सर्टेन नेम, दिस इज लिंक नंबर वन बेटा, दिस इज लिंक नंबर वन। लिंक वन के साथ टर्निंग पेयर बनाता हुआ लिंक नंबर फोर है, दिस इज वन एंड पे यू आर हैविंग लिंक नंबर फोर। वन के अदर एंड पे यू आर हैविंग लिंक नंबर टू, वन के अदर एंड पे टर्निंग पेयर के साथ में यू आर हैविंग लिंक नंबर टू, दिस इज माय लिंक नंबर टू बेटे। अच्छा, लिंक फोर के अदर एंड पे यू आर हैविंग टर्निंग पेयर के साथ में लिंक नंबर थ्री। बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से, विद ब्लैक कलर लिंक फोर के अदर एंड पे आई एम मेकिंग लिंक नंबर थ्री विच इज हैविंग टर्निंग पेयर विद लिंक नंबर फोर। सो लेट मी मेक लिंक नंबर थ्री। एंड ये जो मैंने लिंक नंबर थ्री बनाया है, जिसको मैंने छोटे से स्लाइडर का रूप दे रखा है, स्लाइडर का फॉर्म दे रखा है, हाउ मेनी ऑफ कैन फील दिस लिंक नंबर थ्री एंड लिंक नंबर फोर। लिंक नंबर थ्री, दिस इज लिंक नंबर थ्री, दिस छोटू सा स्लाइडर, दिस इज लिंक नंबर थ्री। लिंक थ्री एंड फोर के बीच में वी आर हैविंग टर्निंग पेयर, आई हैव जस्ट शोन विद हेल्प ऑफ पिन जॉइंट आई हैव कनेक्टेड। एंड लिंक थ्री एंड टू के बीच में, लिंक थ्री जो है, दिस लिंक थ्री कैन हैव स्लाइडिंग मोशन इन साइड दिस लिंक नंबर टू। लिंक थ्री एंड टू के बीच में आई हैव स्लाइडिंग पेयर। How many of you are convinced कि सर whatever you have made here, this is exactly same as this earlier mechanism। बात समझ में आ रही है बेटा? ये जो डायग्राम है, this diagram are exactly same। चेक कर लीजिए, 1, 2, 3, 4, there are four links and between link 2 and link 3 I have made, between link 2 and link 3 I have made, लिंक टू थ्री के बीच में आई हैव मेंटेन्ड स्लाइडिंग पेयर। लिंक टू और थ्री के बीच में स्लाइडिंग पेयर है, रेस्ट ऑल अदर लिंक्स आर गोइंग टू हैव टर्निंग पेयर। अगर ये बात समझ में आ गई है तो हम लोग क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा, यस बेटा, यस। नाउ सिचुएशन क्या होगी कि बेटे ये जो लिंक नंबर फोर है, दिस लिंक फोर इज गोइंग टू हैव क्रैंक वाला मोशन, कंप्लीट रोटेशन कर सकता है। एंड व्हेन दिस लिंक फोर इज गोइंग टू हैव कंप्लीट रोटेशन, लिंक टू रेसिप्रोकेट करने वाला है, लिंक टू रेसिप्रोकेट करने वाला है। लिंक फोर इज गोइंग टू हैव रोटेशन अबाउट दिस पॉइंट एंड लिंक टू इज गोइंग टू हैव ऑसिलेशन, इनकम्प्लीट रोटेशन अबाउट दिस पर्टिकुलर पॉइंट। लुक हियर, लिंक फोर कैन हैव रोटेशन अबाउट दिस पॉइंट एंड लिंक टू कैन हैव ऑसिलेशन अबाउट दिस पॉइंट। बहुत ध्यान से देखिएगा, Suppose, if I have connected a motor on this link number 4, link 4 के ऊपर मैंने एक motor connect कर रखी है at this particular point,
I am going to give input. So जो link 4 है, this link 4 is going to have motion in a circular path. ये complete rotation कर रहा होगा. That will look something like. Let me make that diagram. ये कैसा नजर आने वाला है? Let me make that diagram. What a beauty, what a beauty. क्या बात है? I hope this light green color is visible to everyone. Look here, बेटे मैंने क्या बोला? I said link 4 is going to have, if you have connected motor on this link number 4, so this link 4 is going to have circular motion. And how many of you can feel कि link 4 is going to have rotation? तो link 4 के end पे I have this slider connected. Link 4 घूमेगा, तो जहां भी wherever this link 4 is going to move, link 3 slider को भी वही पाथ फॉलो करना पड़ेगा. सो स्लाइडर का जो पाथ है, दैट विल आल्सो बी इन दिस सर्कुलर पाथ. बात समझ में आ रही है? लिंक 4 इज गोइंग टू हैव रोटेशन. बिकॉज़ क्यों रोटेशन कर रहा है? बिकॉज़ यू हैव गिवन इनपुट, यू हैव कनेक्टेड मोटर. आपने मस्त मोटर कनेक्ट कर रखी है, सपोज विच इज रोटेटिंग विद सम ओमेगा एंगुलर स्पीड. क्लियर है? ओमेगा एंगुलर स्पीड से दिस इज गोइंग टू रोटेट. सो दिस लिंक 4 विल रोटेट. Link 3 is connected with the help of pin joint on this crank. So link 3 को भी ये circular path में motion करनी पड़ेगी. Wherever this link 4 is going, link 3 उसके साथ साथ move कर रहा होगा. और एक चीज ध्यान रखिएगा, when this link 3 is going to move in the circular path, link 3 को रहना इस slotted link के अंदर है. Link 3 is inside this slotted link, link number 2. So wherever this slider is going to go, wherever this slider is going, it will take this slotted link along with it. During motion, जिस समय ये slider motion कर रहा होगा circular path में, it has to be inside this slotted link only. बात समझ में आ रही? Clear है situation? I think सब बच्चों को clear हो गई है कि सर ये जो link 4 है, ये complete rotation करने वाला है. And because link 4 is rotating, so this slider will follow this circular path. And slider has to be inside this slotted link always. So slotted link को भी अपने साथ में घुमाता रहेगा ये. Slotted link will also keep on moving with it. अच्छा, ये जो slotted link मैंने बोला है, ये rocker की तरह behave करने वाला है. This is going to behave as rocker. बात समझ में आ रही है? Rocker है, इसका मतलब it is going to have some toggle positions. It will move like this, बेटा. It will move like this. So somewhere it will stop and again it will come back. Here it will stop, again it will go back. So this is how it is going to move. Let me show what are those toggle positions, वो extreme positions क्या होंगी, मैं आपको दिखा रहा हूँ. बहुत ध्यान से देखिएगा. Let me give certain name over here, बेटा. मैं कुछ नाम लिख देता हूँ. Suppose this point about which crank is going to have rotation. This point, I am saying that this is point O. This is point O. And this point about which slotted link is going to have oscillatory motion, इस point को मैं बोल रहा हूँ, this is point A. बहुत ध्यान से देखिएगा, ये जो point O है, इसको मैं बोल रहा हूँ, this is center of rotation of crank. And this point A about which slotted link is going to have oscillatory motion, incomplete rotation. This point A is called as pivot point. Center मत बोल देना, center होता है कंप्लीट रोटेशन के लिए. इफ समथिंग इज हैविंग पार्शियल रोटेशन, तो दैट पॉइंट इज कॉल्ड एज पाइवोट पॉइंट. बहुत ध्यान से, सेंटर ऑफ रोटेशन ऑफ लिंक 4 इज ओ, पाइवोट पॉइंट इज दिस ए, अबाउट विच लिंक 2 इज गोइंग टू हैव ऑसिलेटरी मोशन. आई एम शोइंग यू एक्सट्रीम पोजिशन ऑफ दिस लिंक नंबर 2. दिस इज पॉइंट ओ बेटा, दिस इज पॉइंट ए. एंड सपोज ये जो This pin joint को I have given name कि भाई this is your point B, point O, point A and this is point B. How many of you can feel कि बेटे extreme positions दिखा रहा हूं. One extreme position of this slotted link will be when वेन क्रैंक का पोजिशन इज समवेयर हेयर लाइक दिस, ऐसा कुछ दिख रहा होगा, समवेयर हेयर. वेन दिस क्रैंक का पोजिशन
is somewhere here. At that moment, slider, yani ki point B will be somewhere here at this point. And this slotted link ka position aapko dikhai pad raha hoga. It will be something like tangential to the circle. Aur ye aapko kuch aisa nazar aa raha hoga beta. Baat samajh mein aa rahi hai. And jaise jaise ye crank, when this crank is going to have motion, when this crank is going to have motion from this point to another point somewhere here, another extreme position you will see, crank ka position yahan par hai. So at that moment, slotted link ka position, again it will be tangential to the circle aur ye aapko kuch aisa nazar aa raha hoga. Something like this beta. Bahut dhyan se samajhiyega. Is this clear or not? Let me write ki bete, when this point B is somewhere here at this point, when this point B is somewhere here at B1, suppose slotted link ke upar koi ek point tha C, is point C ki motion ko check kariyega, point C ki motion ko check kariyega, can I write ki when this point B is somewhere at B1, slotted link ka ek extreme position is this, and when this crank has moved from this position to this new position, slotted link ka position ye ho gaya hai. How many of you can feel ki jo slotted link hai wo between these two position hi ghumta rahega. When this crank is going to have complete rotation, so jo slotted link hai wo ye do positions ke beech mein hi ghumta rahega zindagi bhar. Baat samajh mein aa rahi hai? Acha, look at this point C. Point C ka motion check kariyega kaisa ho raha hai. There is slotted link mein, there is a point C. When this slotted link is going to have this oscillatory motion, so it is going to cover this circular path. Aisa kuch circular arc ke form mein move kar raha hoga beta. So when this point B is somewhere here at B1, so point C jo hai, this point C will be somewhere here at C1 point. And when this crank has moved omega constant, omega angular velocity, because motor aapne connect kar rakhi hai, when this has moved from this position to this new position, suppose point B has moved to a new position, suppose this is B2, so can I say ki C has moved from C1 to C2 position beta. Ye baatein samajh mein aa rahi hain kya? Till this point everybody is clear or not? Theek hai, look here closely. Crank ke upar you have connected a motor. Yahan par aapne ek motor connect kar rakhi hai. Link 4 is having constant angular velocity because motor connect kar rakhi hai. Motor is going to rotate with constant angular velocity. So this link 4 is rotating with constant angular velocity here. But when, look at the motion of this link, slotted link ka motion check kariyega. When this point B is at B1, link ka position is this. Point C is at C1. When this point B has moved from, this position to this position, covering some beta angle, from this position to this position, point slider has moved from B1 to B2, so this point C has moved from C1 to C2. And when this crank has moved from B2 to B1 position, covering this alpha angle, B2 to B1, so obvious si baat hai, this point C has to move from C2 to C1. Ye baat samajh mein aa rahi hai? Bete, crank is going to rotate with constant angular velocity. But when point B is at B1, C ko C1 pe hona padega. Jaise hi B1 se B2 position pe slider pahunchega, this point C will move from C1 to C2. And when the slider is moving from B2 to B1 again, it will come back C2 to C1. How many of you can feel ki sir, look at the motion of this point C. C ka motion check kariyega. Point C ka motion kaisa hai? Ki sir, B1 to B2, yani ki C1 to C2 move karne ke liye, from B1 to B2, this crank is traveling some beta angle, larger angle. From the diagram itself, it is very, very clear that beta is going to be larger than alpha. So from B1 to B2, crank is traveling higher angle, yani ki C1 to C2, it will go slowly, higher time, and B2 to B1 it is traveling only smaller angle. So yani ki C2 se C1 ka jo movement hai, that is going to be a little bit fast.
यहां तक सब बच्चों को बातें समझ में आ गई हैं, सबको बातें समझ में आ गई हैं। इज दिस क्लियर ऑर नॉट? पॉइंट सी का जो मोशन है दैट विल बी इन सच अ वे कि सर ये C1 से C2 तो स्लोली जाएगा, बट C2 टू C1 इट विल कम फास्ट, C1 टू C2 इट विल गो स्लोली, C2 टू C1 इट विल कम फास्ट। और ये जो पॉइंट सी का मोशन है इसी को मैं बोल रहा हूं दिस इज क्विक रिटर्न मोशन, क्विक रिटर्न मोशन, यानी कि सेम पाथ, सेम पाथ, वाइल वन साइड मोशन इट इज गोइंग स्लोली, रिटर्न इट इज फास्ट, वाइल वन साइड मोशन इट इज डूइंग स्लोली, रिटर्न इट इज डूइंग फास्ट। दैट्स वाई इसको हम लोग बोलते हैं कि दिस इज क्विक रिटर्न मोशन, क्विक रिटर्न मोशन। कौन है वो पॉइंट विच इज डूइंग क्विक रिटर्न? दिस पॉइंट सी इज, पॉइंट सी इज दैट पर्टिकुलर पॉइंट हुज मोशन इज क्विक रिटर्न वाला मोशन। एंड वंस यू हैव सीन कि इन दिस मैकेनिज्म देयर इज अ पॉइंट विच इज हैविंग क्विक रिटर्न मोशन, अब तुम इंजॉय करो, अब तुम इंजॉय करो, चाहो तो तुम पॉइंट सी के ऊपर बैठ जाओ और झूला झूलो कि सर जाते हैं स्लोली आते हैं फास्ट, जाते हैं स्लोली आते हैं फास्ट। बात समझ में आ रही है? और आप चाहें तो इस क्विक रिटर्न मोशन को इन सर्टेन एप्लीकेशंस भी यूज कर सकते हैं। देखो बेटा, बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशंस होती हैं, देयर आर सो मेनी कंडीशंस वेयर दिस काइंड ऑफ मोशन इज रिक्वायर्ड। कहां पर? लेट मी बी वेरी क्लियर, इन मैनी केसेस वेयर सम साइक्लिक वर्क इज गोइंग देयर, है ना, वेन एवर मशीन्स आर वर्किंग इन सम साइकिल। साइकिल से मेरा मतलब है कि सर मशीन का कोई एक पार्ट दिस इज गोइंग टू डू सर्टेन वर्क एंड देन इट विल कम बैक टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन रेडी टू डू अनदर स्ट्रोक, अगेन इट विल गो डू सम वर्क एंड अगेन इट विल कम बैक टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन अगेन रेडी फॉर अनदर स्ट्रोक। बात समझ में आ रही है? सो ऑल द मशीन्स, जितनी भी मशीन्स आपने देखी है वेयर साइक्लिक मोशन इज गोइंग टू बी देयर, वेयर साइक्लिक मोशन इज गोइंग टू बी देयर, यानी कि एंटायर साइकिल के सम पार्ट ऑफ द साइकिल में मशीन इज एक्चुअली डूइंग सम वर्क एंड रेस्ट ऑफ द पार्ट ऑफ द साइकिल में मशीन इज जस्ट कमिंग टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन गेटिंग रेडी फॉर अनदर स्ट्रोक। In all those applications, we can use this mechanism. फायदा क्या होगा? What is going to be benefit? Benefit यह होगा कि सर when machine is actually doing some work, cycle का that particular time period, when machine is actually performing some work, so that in that duration, machine will move at a calculated speed. But return में when it is doing nothing, it is just coming back, खाली हाथ चले आ रहे हैं हाथ हिलाते हुए, at that time you want कि सर मशीन फास्ट वापस आ जाए so that मेरी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी। बात समझ में आ रही? माई प्रोडक्शन टाइम विल रिड्यूस, माई प्रोडक्टिविटी विल इंक्रीज। सो इन ऑल दोज एप्लीकेशन वेयर वी आर हैविंग साइक्लिक वर्क, इन सम पार्ट ऑफ द साइकिल मशीन इज एक्चुअली वर्किंग, इन रेस्ट ऑफ द पार्ट मशीन इज जस्ट coming back to its original position, in all those machines we can use this kind of mechanism, quick return motion mechanism. Purpose kya hai? To increase productivity, to reduce production time. And such a beautiful machine you people might have seen aapke yahan college mein workshop mein, you might have seen shaper machine aap logon ne dekha hai ki bete jo cutter hai, that cutter in one stroke during one cycle in some of the time it is going to do some work, forward stroke mein ye cutting karta hai and return mein it is just coming back. So you want ki sir cutting to ek calculated time se ho, calculated speed se ho, cutting speed kitni rakhni hai, how much cutting speed should be there, ye aapko production mein padhaya jayega. Baat samajh aa rahi hai? Wahan se, from there you have calculated that how much should be optimum cutting speed, but return wala speed you want, बट रिटर्न स्पीड यू वॉन्ट कि सर ये जितना फास्ट हो उतना अच्छा है। बात समझ में आ रही है? अच्छा, दिस इज मैकेनिज्म। कौन है जो क्विक रिटर्न कर रहा है? सर पॉइंट सी क्विक रिटर्न कर रहा है। आई होप सारे बच्चों को ये बातें क्लियर हो गई होंगी। आई होप एवरी स्टूडेंट जो भी इस वीडियो को देख रहा है सबको ये बातें क्लियर हो गई होंगी कि इस मैकेनिज्म को क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म, व्हाई डू वी कॉल दिस एज क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म, और इस पूरी मैकेनिज्म में कौन सा पॉइंट है जो ससुरा एक्चुअली क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म कर रहा है। बात समझ में आ रही है? नाउ
एक काम करते हैं, लेट मी डू वन थिंग, आई विल शो यू वन एनिमेशन, आई विल शो यू वन एनिमेशन. एक बार दिख गया कि पॉइंट सी की जो मोशन है दैट इज क्विक रिटर्न टाइप ऑफ मोशन, तो इस पॉइंट सी के ऊपर अब आप बाकी कटर है ना कनेक्ट कर देना, कटिंग एंजॉय करो. यहां तुम बैठ जाना तो मस्त झूला झूलो, स्लोली जाओ तेजी से आओ, स्लोली जाओ तेजी से आओ. बात समझ में आ रही है? ओके ओके, ये बात क्लियर क्लियर क्लियर, क्रिस्टल क्लियर. क्या बात है, मजा आ गया. और फील चाहिए? यस, लेट मी गिव यू सम मोर फील. आई विल शो यू अनदर वीडियो, वन वीडियो. Ah-ha-ha, this is how quick return motion mechanism is going to work. Look here, bete, look here, bete. Kya hai? Dekho, structure is your fixed link, ke at one point I have connected a crank, another point pe I have connected a slotted lever. Crank ke end pe, how many of you can see? Crank ke end pe I have connected a slider, and the slider is inside that slotted link. Crank ke upar you have connected motor. Crank ke upar you have connected motor. Crank ke upar you have connected motor. So crank is rotating with constant angular speed. And now look at the motion of this slotted link. Slotted link, slow, fast. Slow, fast. Slow, fast. So in one part of the motion it is doing slow motion, returning it is doing fast. Slow motion, returning is fast. Slow motion, returning is fast. बात समझ में आ रही है? Now once you have got a feeling कि भैया slotted link is going to do quick return motion, तो at this end जो मर्जी है वो connect कर लो. Here they have connected something else. You can connect with the help of certain link. You can also connect कटर, शेपर बना लो. बात समझ में आ रही है? ये बात. चलिए, अब तक क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म क्या होता है, फीलिंग आ चुका है. एवरीबडी हैज गॉट अ फीलिंग कि भाई चल क्या रहा है. Kinematic chain we had, then we have fixed connecting rod. This is mechanism. What kind of motion you are going to get, ये आपको पता चल गया mechanism से. अब इस mechanism को reality में use कैसे करना है, you will change certain shape of the links, है ना, and then practically you have seen कि भैया जो point C है, this point C का जो motion है, that is quick return type of motion कर रहा है ये. अरे मैकेनिज्म आई हैव शोन पॉइंट सी का मोशन क्विक रिटर्न दिखाई पड़ रहा है. अब तुम्हें जहां यूज करना है वहां यूज कर लो. वेर एवर यू वॉन्ट टू यूज यू कैन यूज इट. अरे न्यूमेरिकल पांडे जी, वी विल डू न्यूमेरिकल, बट बेटे अभी समझो तो. अभी नहीं कर पाओगे न्यूमेरिकल करना तो आप कॉलेज में सीख चुके हैं. डोंट वरी, न्यूमेरिकल करना तो आपको आता है, बचपन से आता है. हाउ टू सॉल्व न्यूमेरिकल, चीजों को फील कर लो. अभी तो जस्ट स्टार्ट हुआ है बेटा. फीलिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड वंस यू हैव फेल्ट दिस मैकेनिज्म, दुनिया का कितना भी खतरनाक क्वेश्चन हो आप चुटकियों में कर लोगे. बहुत ध्यान से. अच्छा, जिस बच्चे को यह ज्योमेट्री समझ में आ गई, दिस डायग्राम विच आई हैव मेड हियर, इफ जिस बच्चे को यह ज्योमेट्री समझ में आ गई, फिर बहुत इजी है. स्टेप बाय स्टेप आगे चलेंगे.
जल्दबाजी नहीं, दुर्घटना से देर भली। चलिए चलिए चलिए, नाउ ये बात हो गई क्विक क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म के बारे में। अब मैं दिखा रहा हूं, अब मैं जो भी लिंक्स कनेक्ट कर रहा हूं, दैट इज जुगाड़। ये सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म इज डन, ओवर। अब व्हाटएवर लिंक्स आई एम कनेक्टिंग हियर, दैट इज गोइंग टू बी जुगाड़। जुगाड़ वो एडिशनल लिंक्स हैं, वो इस सिंगल स्लाइडर का पार्ट नहीं है बेटा। लुक हियर, लुक हियर, लुक हियर, लुक हियर बेटा, लुक हियर। क्या करने वाले हैं अब देखो, मैं दिखा रहा हूं जुगाड़। पॉइंट सी के एंड पे विद द हेल्प ऑफ टर्निंग पेयर कनेक्ट कर दीजिए अनदर लिंक, दिस इज अ लिंक, और इस लिंक के एंड पे यू अगेन विद द हेल्प ऑफ टर्निंग पेयर, विद द हेल्प ऑफ टर्निंग पेयर यहां पर मस्त कनेक्ट कर दो एक और लिंक, जिसको मैं बोल रहा हूं दिस इज गोइंग टू बी माई रैम, और इस मस्त रैम के ऊपर आपने ये लगा दिया कटर, कटर। अच्छा, ये जो कटर बेटे बनाया है, दिस कटर, दिस कटर इज फोर्स्ड टू मूव अलोंग स्ट्रेट लाइन ओनली। ये जो रैम आई हैव कनेक्टेड हेयर, दिस रैम इज फोर्स्ड टू मूव अलोंग हॉरिजॉन्टल पाथ ओनली विद द हेल्प ऑफ सम गाइड्स, है ना, विद द हेल्प ऑफ सम गाइड्स। मैंने इसको फोर्स किया कि जहां भी जाओगे इस हॉरिजॉन्टल पाथ में ही रहना, वेर एवर यू आर गोइंग ऑलवेज बी इन दिस हॉरिजॉन्टल पाथ ओनली। डिलीट करो, डॉटेड लाइन लेते हैं, ये बात। क्या किया है, आई हैव फोर्स्ड दिस रैम कि भैया मूव तो करो बट रहना इसी हॉरिजॉन्टल लाइन में, रहना इसी हॉरिजॉन्टल लाइन में। अदरवाइज सम स्टूडेंट विल आस्क कि सर सर ये पॉइंट सी सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है तो ये भी सर्कल में ही मूव करेगा। बट आई हैव प्रोवाइडेड सर्टेन गाइड्स, सर्टेन गाइड्स, जिसकी वजह से आई हैव इंश्योर्ड कि दिस रैम विल मूव ऑन अ हॉरिजॉन्टल पाथ। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ गाइड, What is the meaning of guide? अरे मेरी जान, ये लो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, these are the guides which are governing its motion की भैया जहां भी जाना रहना हमेशा horizontal path में ही। बात समझ में आ रही है? Okay, okay, look here, look here, look here, let me give certain name, this is बटे, this is ram, I hope This part is also visible to everyone. This is RAM. Achha. Now we are discussing quick return motion mechanism. Ye ab jo dikh raha hai, this is going to be your shaper. Ab aapka ban gaya, this is your shaper, beta. Look here, look here, look here. This is RAM. Achha. Now, How many of you can feel when point B is at B1, point C will be at C1 and when this point C is at C1, so ye jo RAM ka position hai, this link will be somewhere here, so jo RAM ka position hai, wo kahin yahan nazar aa raha hoga, RAM will be at R1 position, when B is at B1, C will be at C1 and this RAM will be at the backmost position which I am saying at R1 position, and when this point B1, when this point B has moved from B1 to B2, So this point C will move from C1 to C2. At that time, this RAM, this link will have somewhere here position and this RAM ka position will be somewhere here. I'm saying it as R2 position, beta. Clear hai? Point C will keep on moving between C1 to C2. So accordingly, RAM will always keep on moving between R1 to R2. Ye jo RAM hai, this cutter, ye R1, R2 ke beech mein move karta rahega. Cutter maine in this direction lagaya hai. So this is the direction, when cutter is moving in this direction, I will say that this is going to be your cutting stroke. Actual cutting action is happening when cutter is moving in this direction. When cutter is moving like this, it is your backward stroke or return stroke. Let me write. Likh dete hain ki bhaiya, this is forward stroke. Or you can also call it as cutting stroke because actual cutting is happening here.
and when it is coming back, when it is coming back, so in this direction, this is going to be your backward stroke, or you can also call it as return stroke, forward stroke, return stroke, beta. Clear है? ये बातें समझ में आ रही हैं? Now, let us start some analysis here. How many of you can see here? कि बेटे when this motor कैसे connect कर रखी है? Motor you have connected in clockwise direction वाला motor. So when this crank is moving from B1 position to B2 position, यानी कि C is moving from C1 to C2, यानी कि this ram is moving from R1 to R2, यानी कि cutting stroke. So cutting stroke के लिए how much angle this crank has traveled? It has traveled beta angle. This beta is called as cutting stroke angle. When this crank is traveling beta angle, in that time cutting stroke is happening. And when this crank is moving from B2 to B1, yani ki C is moving from C2 to C1, yani ki ram is moving from R2 to R1, that is something which is called as backward or return stroke. So alpha ko I am saying this is return stroke angle. This alpha is called as return stroke angle. और बेटे डायग्राम से दिख रहा है, इवन अ ब्लाइंड पर्सन कैन फील कि भैया दिस बीटा इज मोर देन अल्फा. जब भी कभी आपको ऐसा सिचुएशन दिखाई पड़े इन एनी मैकेनिज्म, वेन एवर यू आर गोइंग टू सी कि बीटा इज मोर देन अल्फा, कटिंग स्ट्रोक एंगल इज मोर देन रिटर्न स्ट्रोक एंगल, वेन एवर यू आर गोइंग टू हैव दिस सिचुएशन, दैट्स वाई वी आर गोइंग टू कॉल इट एज कि भाई दिस इज क्विक रिटर्न motion mechanism, because beta is more than alpha, cutting stroke angle is larger than return stroke angle, that's why I have said that this is quick return motion mechanism. यहां तक बातें समझ में आ रही हैं? Everyone is clear? ये circle, I think this circle is visible or not? This circle, if it is not visible, let me change the color. सर्कल का कलर आई एम चेंजिंग इट टू सम रेड कलर. आई होप नाउ दिस इज विजिबल बेटा. यस, ओके. अच्छा, हाउ ब्यूटीफुल इज योर क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म? इस चीज को चेक करने के लिए पीपल हैव डिफाइंड अ रेशियो विच इज कॉल्ड एज क्विक रिटर्न रेशियो. हाउ फास्ट इट इज डूइंग रिटर्न मोशन, this thing we can define with the help of quick return ratio. Look here beta, there is a term which is called as quick return ratio. Let me write here quick return ratio. There is a term which is called as quick return ratio, and this quick return ratio is defined as time of forward stroke or cutting stroke, divided by time of return stroke. Look here. कितना टाइम फॉरवर्ड स्ट्रोक में लिया है एंड कितना टाइम रिटर्न स्ट्रोक में लिया है, द रेशियो ऑफ दीज टू थिंग इज गोइंग टू बी क्विक रिटर्न रेशियो. अच्छा, टाइम क्या होता है? बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि भैया स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, सो टाइम क्या हो जाएगा? टाइम विल बी डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी. अच्छा, ये बात हो गई व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट लीनियर मोशन. इफ यू आर टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ रोटेशन, तो डिस्टेंस की जगह पर यू आर गोइंग टू गेट एंगल डिवाइड बाई वेलोसिटी, की जगह पर यू विल गेट एंगुलर वेलोसिटी. यस और नो बेटा? सो यहां पर फॉरवर्ड स्ट्रोक में हाउ मच टाइम हैज बीन टेकन, फॉरवर्ड स्ट्रोक का मतलब फ्रॉम R1 टू R2 कितना टाइम लगा, यानी कि C1 टू C2 कितना टाइम लगा, यानी कि B1 टू B2 हाउ मच टाइम हैज बीन टेकन, B1 टू B2
क्रैंक को B1 टू B2 मूव करने में हाउ मच टाइम इट हैज टेकन? सर इट हैज ट्रेवल्ड बीटा एंगल विद ओमेगा एंगल ऑफ वेलोसिटी. तो टाइम कितना हो जाएगा बेटा? टाइम हो जाएगा, यू आर गोइंग टू गेट टाइम विल बी डिस्टेंस हाउ मच एंगल इन कटिंग स्ट्रोक डिवाइडेड बाई एंगुलर वेलोसिटी डिवाइडेड बाई टाइम ऑफ रिटर्न स्ट्रोक. कितना हो जाएगा? रिटर्न स्ट्रोक में वॉट एवर एंगल इट हैज ट्रेवल्ड डिवाइड बाई स्पीड. क्लियर है? अच्छा, मोटर का स्पीड वाज कांस्टेंट ड्यूरिंग ईच स्ट्रोक फॉरवर्ड और कटिंग, सो दिस ओमेगा ओमेगा विल गेट कैंसिल्ड एंड फाइनली यू आर गोइंग टू हैव क्विक रिटर्न रेशियो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? बीटा बाय अल्फा. कितने बच्चों को ये बात समझ में आ रही है कि सर बिकॉज बीटा इज मोर देन अल्फा? ये अंधा भी बता सकता है. बीटा इज मोर देन अल्फा दैट मींस क्विक रिटर्न रेशियो बीटा बाई अल्फा बीटा इज मोर देन अल्फा. सो कैन आई से क्विक रिटर्न रेशियो विल ऑलवेज बी ग्रेटर देन वन? बेटा क्लियर है? एक और चीज आप कॉमन सेंस से निकाल सकते हैं. कॉमन सेंस से यह बात कितने लोगों को दिख रहा है कि दिस बीटा एंगल प्लस दिस अल्फा एंगल दिस इज नथिंग बट कंप्लीट एंगल. कितना हो जाएगा? 360 डिग्री. सो आई एम राइटिंग हियर कि बीटा प्लस अल्फा इज इक्वल टू 360 डिग्री. ऑलवेज बीटा प्लस अल्फा इज गोइंग टू बी 360 डिग्री. यहां से एक क्वेश्चन बनता है इन द एग्जामिनेशन. दे विल आस्क क्वेश्चन फ्रॉम दिस. एक क्वेश्चन बनता है दो नंबर का, टू मार्क क्वेश्चन. दे विल आस्क फ्रॉम दिस पेज टू मार्क क्वेश्चन विल बी आस्क्ड. बात समझ में आ रही है? एग्जामिनेशन में व्हाट दे विल आस्क, एग्जामिनेशन में दे विल से कि भाई देयर इज अ मैकेनिज्म हुज क्विक रिटर्न रेशियो इज गिवन. क्विक रिटर्न रेशियो वो आपको दे देंगे. क्विक रिटर्न रेशियो का क्या मतलब होता है? क्विक रिटर्न रेशियो का मतलब होता है बीटा बाई अल्फा. दे विल गिव दिस वैल्यू. क्विक रिटर्न रेशियो दे विल गिव कि भाई दिस वैल्यू इज 2-3 और समथिंग. एंड दे विल आस्क कि भाई कटिंग स्ट्रोक एंगल बता दो, रिटर्न स्ट्रोक एंगल बता दो. तो हाउ मेनी ऑफ कैन फाइंड आउट बीटा बाई अल्फा की वैल्यू? सपोज दे हैव गिवन 2, सो बीटा बाई अल्फा इज 2, बीटा प्लस अल्फा इज 360. टू इक्वेशंस, टू अननोन, यू कैन इजीली फाइंड आउट. बात समझ में आ रही है? अच्छा, फॉर्मूला याद नहीं करना है. यू डोंट हैव टू रिमेंबर दीज फॉर्मुलेज. करना आपको क्या है कि बेटे इफ यू हैव अंडरस्टूड दिस ज्योमेट्री, इजिली यू कैन सॉल्व इट. दिस क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म विच आई एम डिस्कसिंग हेयर, दिस इज नॉट गोइंग टू बी अ प्रॉब्लम ऑफ थ्योरी ऑफ मशीन. दिस विल बी अ सिंपल प्रॉब्लम ऑफ ज्योमेट्री. एग्जामिनेशन में इफ यू हैव कमिटेड एनी मिस्टेक इन दिस प्रॉब्लम, या तुमसे ये प्रॉब्लम नहीं हो पा रही है, तो डोंट से कि सर थ्योरी ऑफ मशीन नहीं हो पाया हमसे. सिंपली ये बोलना कि ससुरा हमसे क्लास 8th 10th का ज्योमेट्री नहीं निकल रहा है. अगर आपको ये ज्योमेट्री ये डायग्राम समझ में आ रहा है तो इजिली कुछ नहीं है. समटाइम वो आपको लिंक्स की लेंथ देगा, ये लेंथ इतना है, दिस लेंथ इज दिस मच, लेंथ ऑफ कनेक्टिंग रॉड, क्रैंक का लेंथ इतना है. इजिली एंगल्स आप फाइंड आउट कर सकते हैं बेटा. एंगल्स इजिली यू कैन फाइंड आउट बेटा. बात समझ में आ रही है? अच्छा, एक क्वेश्चन दे विल आस्क बेस्ड अपॉन दिस. क्विक रिटर्न रेशियो दे विल गिव एंड दे विल फाइंड आउट. दे विल आस्क टू फाइंड आउट कि भाई एंगल्स कुछ पता कर लो. वन क्वेश्चन, टू मार्क का क्वेश्चन इज डन. यहां तक सब बच्चों को बातें समझ में आ रही हैं? चैट बॉक्स में बता दीजिए टिल दिस पॉइंट एवरीबॉडी इज विद मी और नॉट. जिंदा है क्या? एनालिसिस स्टार्ट की है. अक्षय, सब्सक्रिप्शन प्राइस यूपीएससी का प्राइस ऑलरेडी बढ़ चुका है. यस्टरडे यूपी अन अकेडमी में यूपीएससी का प्राइस हैज इंक्रीज्ड. इट वॉज अर्लियर 40,000, नाउ इट इज समथिंग 64,000 रुपीज. ह्यूज अमाउंट ऑफ चेंज. सो दोज हु आर विलिंग to take subscription, बेटे this is the right time, क्योंकि
आई cannot say कि वो आज बढ़ जाएगा या कल बढ़ जाएगा. और when we are discussing कि ये बढ़ सकता है, probably news आ जाएगी मेरे पास कि सर बढ़ गया, हो गया काम. चलिए चलिए चलिए, नाउ थोड़ी सी और एनालिसिस करते हैं. वन थिंग इज क्लियर टू एवरीवन, वेरी सून अक्षय, वेरी सून वी हैव अ क्लियर आइडिया दैट प्राइसेस आर गोइंग टू बी रिवाइज्ड. अक्टूबर, इट वॉज सपोज टू बी इन अक्टूबर बट ओनली टू डेज आर लेफ्ट, सो मे बी टूडे और टुमारो प्राइस of an academy subscription are going to increase. ठीक है, तो anybody who is willing to take subscription, this is the right time. आज ही subscription ले लीजिए. And one help from my side कि whenever you are taking subscription, don't forget to use my code. What is my code? VERMA. जैसे ही आप ये code use करते हो, VERMA वर्मा code जैसे ही आप use करते हो, you will get huge discount on that subscription fee. Clear है? तो अब डिले करने से कोई मतलब नहीं है. एक बार prices increase हो गए, then I will not be able to help you बेटा. फिर आपको वो बढ़ी हुई कीमतों में ही परचेज करना पड़ेगा. PYQ बेटा जल्दी लेंगे, जल्दी लेंगे. डोंट वरी, डोंट वरी, वी विल डेफिनेटली टेक PYQ सेशन वेरी सून. टिल दैट टाइम कॉन्सेप्ट बिल्ड करते रहिए. अच्छा, आई नीड दिस डायग्राम for some more analysis. So I am doing what? I am just removing this portion. I am just removing this portion. बेटे, I need this diagram. तो मैं ये portion remove कर रहा हूं. Notes आपको खुद बनाने पड़ेंगे. ये PDF से ये गायब होने वाला है आज. Yes, Devraj. सारे दोस्तों को बता दो, सारे दोस्तों को बता दो, हाउ टू एंटर इनटू अन अकेडमी, हाउ टू एंटर इनटू अन अकेडमी प्लस. यू हैव ओनली वन ऑप्शन, यूज VERMA वर्मा कोड एंड दैट्स इट. यू विल बी इन डायरेक्ट कनेक्शन विद मी. जो भी सब्जेक्ट मैं पढ़ाने वाला हूं, वो सारे के सारे सब्जेक्ट आप इजिली मस्त तरीके से पढ़ सकते हैं. अंकुर पांडे जी, आई थिंक आई हैव मिस्ड योर क्वेश्चंस. I think I have missed your question. क्या पूछा था मैं देख नहीं पाया, but live class में अभी शायद मैं उस question को answer नहीं करूंगा, otherwise maybe ज़्यादा time चला जाएगा. So very soon बेटा. अंकुर, हम लोग बहुत जल्दी classes रखने वाले हैं, special classes. वहाँ पर आराम से बात कर सकते हैं. Revision class जब होगा ना, तो हम लोग आराम से बात करेंगे, जो भी आपके doubts हैं clear करेंगे. चलिए चलिए, कमिंग बैक टू दिस एनालिसिस पार्ट. मैं आई एम रिमूविंग दिस पोर्शन. ये क्या हुआ? ओ हो, कुछ तो गड़बड़ हो गया. जो चाहते थे वो बच गया, जो नहीं चाहते थे वो चला गया. पूरा सिलेबस लेंगे. अरे वामन जी, हमारा डायग्राम चला गया. ओके, कैसे करें. आ जाओ, डायग्राम आ जाओ. डायग्राम. वेयर इज द डायग्राम?
लेट मी ट्राई। बेटे नोट्स तो आज के चले गए, आई थिंक आपको नोट्स खुद से बनाने पड़ेंगे। लेट मी ट्राई कि मैं डायग्राम को रिट्राइव कर सकता हूं कि नहीं। नो दिस इज नॉट हैंगिंग, बट आई थिंक कुछ रॉन्ग की प्रेस हो गया जिसकी वजह से। आ जाओ। एनीवे चलो कोई दिक्कत नहीं, डायग्राम इज इन योर माइंड। मैं फास्ट वे से, बहुत फास्ट तरीके से एक बार फिर से डायग्राम बना देता हूं। ये हमारे साथ ही क्यों होता है, हर रोज डेली कुछ ना कुछ धोखा हो जाता है। चलिए मैं बहुत फास्ट तरीके से डायग्राम, आई थिंक ऑलरेडी यू पीपल हैड, तो अब मैं बस एक रफ डायग्राम जस्ट है ना, जस्ट फॉर रेफरेंस मैं डायग्राम बना देता हूं। सिचुएशन कुछ इस तरीके से थी बेटा, वी वर हैविंग, दिस वॉज योर फिक्स लिंक के साथ यहां पर कनेक्टेड था, दिस वॉज योर क्रैंक के एंड पे देर वॉज कनेक्ट स्लाइडर, एंड देन दिस इज योर slotted link. इतनी मेहनत से बनाया था वो डायग्राम और धोखा देके चला गया। देन वी वर हैविंग, ऐसा कुछ था बेटा, यहां पर एक स्लाइडर था, कुछ लिंक्स को नाम दे रखे थे हम लोगों ने। लिंक्स को क्या नाम दे रखे थे, दिस वॉज योर लिंक नंबर 1, दिस वॉज योर लिंक नंबर 2, लिंक नंबर 3 ये था बेटा, एंड दिस वॉज योर लिंक नंबर 4, ऐसा कुछ सिचुएशन था। कौनो फिरकी ले रहा है हमारी। चलिए एंटायर फोकस ऑन द बोर्ड बेटा, कोई दिक्कत नहीं, चला गया, जाने वाले को कोई नहीं रोक सकता है। लिंक 3 पे वी हैव कनेक्टेड अ रैम, अ लिंक, एंड देन वी हैड अ रैम ओवर हियर, एंड देन ये मस्त एक कटर था, एंड देन वी हैड अ लाइन। इन दिस लाइन ओनली दिस रैम इज गोइंग टू हैव मोशन बेटा, ये जो रैम है इसी लाइन में मोशन करने वाला है। कुछ नाम दे रखे थे हम लोगों ने इसको, नाम क्या था, दिस वॉज योर पॉइंट ओ, दिस वॉज योर पॉइंट ए, दिस इज योर पॉइंट बी। आई वॉज एक्चुअली ट्राइंग टू बी ओवर स्मार्ट है ना, मैं बहुत एक कुछ नया टूल यूज कर रहा था और वो बैकफायर कर गया। अच्छा ओके, इरेजर अब तुमको नहीं यूज करेंगे। अच्छा लुक हियर, ये जो लिंक 4 है इट वॉज मूविंग ऑन अ सर्कुलर पाथ, something like this. Okay, that's great. Two end positions मैंने आपको बना के दिखाई थी, two toggle positions मैंने जो आपको बना के दिखाई थी, दो toggle positions look like, एक toggle position बेटे कहीं यहां था tangential to the circle, another toggle position was somewhere here, tangential to the circle again. डायग्राम ओके समथिंग लाइक दिस, आई होप दिस इज फाइन, ऐसा कुछ डायग्राम दिख रहा है बेटा। अच्छा वन पोजिशन ऑफ द क्रैंक इज दिस, अनदर पोजिशन ऑफ द क्रैंक वॉज देयर समवेयर, एंड कुछ नाम दे रखे थे बेटा हम लोगों ने, नाम क्या दे रखा था, दिस इज पॉइंट ओ, पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी, ये कौन सा पॉइंट था, दिस इज पॉइंट बी वन, हेयर वी हैड दिस इज पॉइंट बी टू, इसको हमने बोला था दिस इज पॉइंट सी, सो सी इज मूविंग ऑन दिस सर्कुलर पाथ, सो दिस इज योर पॉइंट सी वन एंड दिस इज योर पॉइंट सी टू बेटा।
चलिए कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, होता रहता है, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। वन पोजिशन लिंक का एक पोजिशन कहीं यहां दिख रहा है, रैम का पोजिशन ये आर वन था और ये एक और पोजिशन था जिसको मैं बोल रहा हूं दिस इज आर टू वाला पोजिशन बेटा, ठीक है। मोटर मस्त कनेक्ट कर रखी थी, ओमेगा से घूम रही थी एंड दिस एंगल वॉज, ये एंगल कितना था, दिस एंगल वॉज बीटा बोला है एंड दिस एंगल वॉज अल्फा। लुक हियर, लुक हियर, डायग्राम बन गया है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, डायग्राम फिर से बन गया है। आई होप सारे नोटेशंस एग्जैक्टली वही है विच वी हैव ऑलरेडी यूज्ड। एनालिसिस पार्ट की बात कर रहे हैं, लुक हियर बेटा, लुक हियर, लुक हियर, लुक हियर। क्विक रिटर्न रेशियो वी हैव ऑलरेडी सीन कि क्विक रिटर्न रेशियो कितना था बेटा, क्विक रिटर्न रेशियो वॉज बीटा बाई अल्फा। अच्छा ये बीटा बाई अल्फा मोर देन वन होता है, कॉमन सेंस वाली बात है बिकॉज बीटा इज मोर देन अल्फा। एग्जामिनेशन में कभी कभी एग्जामिनर पागल हो जाता है एंड एग्जामिनेशन sometimes एग्जामिनर विल से कि भाई क्विक रिटर्न रेशियो इज 2:1। समटाइम्स एग्जामिनर बोलेगा कि क्विक रिटर्न रेशियो जो है, क्विक रिटर्न रेशियो दैट इज 2:1। That's okay. 2:1 आप समझ गए हैं, what is the meaning of 2:1 कि सर बीटा डिवाइड बाई अल्फा इज 2:1। कभी कभी एग्जामिनर का दिमाग पागल हो जाता है तो वो बोलता है कि क्विक रिटर्न रेशियो इज 1:2। देखो doesn't matter एग्जामिनर ने क्या लिखा है, वो 2:1 बोले या 1:2 बोले, आप समझ जाना कि बड़ा एंगल डिवाइड बाई छोटा एंगल वो 2 दे रखा है, बड़ा एंगल डिवाइड बाई छोटा एंगल इज 2:1, that's it. Whether he has said 2:1 or 1:2, you have to consider, you have to imagine कि भाई बीटा बाई अल्फा एग्जामिनर चाहता क्या है, उसकी भावनाओं को समझना, क्लियर है। नाउ क्विक रिटर्न रेशियो के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, अब हम बात कर रहे हैं what is going to be स्ट्रोक लेंथ ओवर हेयर, स्ट्रोक लेंथ के बारे में बात कर रहे हैं। What is going to be stroke length? Look here, बेटा, closely look at the board. What is going to be stroke length? What is the meaning of stroke length? ये जो cutter है, during stroke, how much distance it is going to travel? How many of you can feel कि बेटे ये जो R1 से लेकर के R2 तक का distance है, this distance itself, I am saying that this is your stroke, बेटा. ये डिस्टेंस ही तो है जिसको हम लोग बोल रहे हैं दिस इज स्ट्रोक। आई एम गोइंग टू कैलकुलेट हाउ मच इज दिस स्ट्रोक, आर वन से आर टू का डिस्टेंस कितना है, लेट मी राइट दिस आर वन आर टू, यही तो है जिसको हम लोग बोल रहे हैं दिस इज योर स्ट्रोक बेटा। कैलकुलेट करने के लिए आई विल डू सर्टेन मॉडिफिकेशन इन दिस डायग्राम, कुछ चेंजेस कर रहा हूं, पूरा ज्योमेट्री खेल रहे हैं, एंटायर फोकस ऑन द बोर्ड। लेट मी make certain modification here. I have connected C1 to C2. C1 to C2 connect कर दीजिए बेटा एक dotted line से। एक काम करिए AO this line extend this, इसको extend कर लीजिए। So you are going to have this situation. ऐसा कुछ एक line मिलेगा। AO को extend किया है। So this line extended वाला line is going to cut this horizontal line somewhere at this point. Suppose ये जो पॉइंट है मैं इसको बोल रहा हूं दिस इज पॉइंट M बेटा, दिस इज पॉइंट M। कितने बच्चों को बात समझ में आ रही है कि ये जो एंगल दिख रहा है दिस इज गोइंग टू बी 90 degree, दिस एंगल इज गोइंग टू बी 90 degree। लुक हियर माई फ्रेंड। अच्छा यहां पर यू कैन सी सर्टेन ट्राइंगल्स, दिस इज पॉइंट ओ ए बी वन। Can I say कि ये जो OB1 है, this is going to be radius and this AB1 ये जो line दिख रही है, this is tangential. So radius and tangent के बीच में जो angle होगा, that is going to be 90 degree. In this triangle OB1A, बहुत ध्यान से देखिएगा, triangle OB1A, in this triangle, can I say ये जो बड़ा वाला angle दिख रहा है, this entire angle is alpha. So ये छोटू angle कितना हो जाएगा, this is going to be alpha by 2. कितने बच्चों को दिख रहा है कि OB1A, this triangle is actually a right angle triangle, this is 90 degree, this is alpha by 2, this is 90, so can I say ye kitna ho jayega, this is 90 minus alpha by 2, and if this is 90 minus alpha by 2, bada triangle dekho AMC1,
ए एम सी वन. इफ दिस इज 90 माइनस अल्फा बाई 2, दिस इज 90, तो कैन आई से ये कितना हो जाएगा बेटा, दिस इज गोइंग टू बी अल्फा बाई 2. ये बात समझ में आ रही है? ओके ओके, लुक हियर लुक हियर लुक हियर माई फ्रेंड, आई होप डायग्राम इज क्लियर. इफ दिस एंगल इज अल्फा बाई 2, चलिए बहुत ध्यान से देखिए, R1, R2 is actually your stroke. कितने लोगों को दिख रहा है कि ये जो R1, R2 है, this will be exactly same as C1, C2. C1, C2. C1, C2 को can I write? This is nothing but twice of C1M. This is going to be twice of C1M. And C1M को from this C1MA triangle, C1M को आप लिख सकते हो AC1 का horizontal component, alpha by 2, cos component. I can write this as 2 into C1M को मैं लिख रहा हूं, C1A cos component, C1A cos alpha by 2. अच्छा, C1A क्या है बेटा? C1A is length of this slotted link, and then alpha by 2, cos alpha by 2 को मैं इस छोटे triangle से लिख रहा हूं, triangle OB1A, from this छोटू triangle, cos alpha by 2 को क्या लिख सकते हैं? cos alpha by 2 को लिख सकते हैं base अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज. तो क्या हो जाएगा? इट विल बिकम 2 इंटू C1A मल्टीप्लाइड बाई कॉस अल्फा बाई 2. कितना हो जाएगा? कॉस अल्फा बाई 2 इज बेस कितना है बेटा? OB1, OB1 डिवाइडेड बाई हाइपोटेन्यूज कितना है बेटा? दिस इज BA. क्लियर है? ये आपके सामने फॉर्मूला आ गया, स्ट्रोक का फॉर्मूला. हाउ मच इज गोइंग टू बी स्ट्रोक? This is the stroke. Clear है? अच्छा, इसको मैं general format में लिख देता हूं. General format में इसको क्या बोलेंगे? देखो बेटा, ये जो crank दिख रहा है, this crank, इसकी radius, इसको हम लोग generally बोलते हैं, this is having length R, and जो connecting rod आपने fix कर रखी है, इसकी length को हम लोगों ने small L से represent कर रखा है. Small L से represent कर रखा है, and then AC1 is your connect slotted link का length. Let me write this stroke in another format. Slotted link, this stroke को can I write? Stroke को can I write like 2 into what is this C1A? C1A is length of slotted लिंक मल्टीप्लाइड बाई OB1. क्या है बेटा? OB1 इज योर क्रैंक रेडियस और क्रैंक लेंथ डिवाइडेड बाई AB. क्या है बेटा? AB इज योर लेंथ ऑफ फिक्स्ड लिंक या फिर कनेक्टिंग रॉड. लेंथ ऑफ कनेक्टिंग रॉड. आई होप यहां तक सब बातें बच्चों को क्लियर हो गई हैं. बात समझ में आ रही? ये आपके सामने एक बड़ा सा फॉर्मूला निकल के आ गया है. स्ट्रोक इज इक्वल टू क्या हो गया बेटा? कुछ गलत कर दिया क्या? OB1 बाई OA होगा सर. OB1 बाई, हाँ, अरे OB1 बाई OA ही तो लिखा है बेटा. ये OA ही तो लिखा है. तुम्हें क्या दिख रहा था? ये OA ही तो लिखा है. यस यस यस. तुम्हें क्या दिख रहा था? बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज OA. यस यस यस. सो वी हैव फाइनली गॉट स्ट्रोक का फॉर्मूला क्या होता है, ये बात हमको पता चल गई है. अच्छा, गौर करने वाली बात ये है, द पॉइंट टू बी नोटेड माई लॉर्ड, कि यहां पर जो स्ट्रोक है दैट इज डिपेंडिंग अपॉन थ्री पैरामीटर्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है. लेंथ ऑफ स्लॉटेड लिंक कितना है, क्रैंक का लेंथ कितना है, एंड लेंथ ऑफ कनेक्टिंग रॉड कितना है. हेयर दिस स्ट्रोक डिपेंडिंग अपॉन थ्री पैरामीटर्स, यानी कि ये तीनों पैरामीटर्स के साथ खेल के इफ यू आर हैविंग लिबर्टी
टू चेंज थ्री पैरामीटर्स, ये तीनों पैरामीटर्स को स्लाइड स्लाइड चेंज करके यू कैन गेट अ ह्यूज रेंज ऑफ स्ट्रोक. सेम मशीन सेम शेपर, अगर आप इस क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म को यूज कर रहे हैं, इफ यू आर यूजिंग दिस क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म, सो कैन आई से कि सर यूजिंग सेम मशीन आप एक रेंज ऑफ वर्कपीस की मशीनिंग कर सकते हो. छोटा वर्कपीस, छोटू सा वर्कपीस अगर आपको मशीनिंग करना है तो आप ये तीनों लेंथ को कुछ एडजस्ट कर देना एंड योर स्ट्रोक विल रिड्यूस इफ यू हैव टू मशीन बिगर वर्कपीस. सो तीन पैरामीटर इन योर हैंड, यू आर हैविंग थ्री पैरामीटर्स जिनके साथ आप प्ले कर सकते हो. चेंज दीज थ्री पैरामीटर्स एंड स्ट्रोक लेंथ विल चेंज. सो यानी कि यूजिंग दिस क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म आप रेंजिंग फ्रॉम स्मॉल वर्कपीस टू बिगर वर्कपीस इजिली मशीन कर सकते हो. बात समझ में आ रही है? नाउ यू नो कि मैंने इस क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म को बेस्ट क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म क्यों बोला था. बिकॉज हेयर स्ट्रोक इज डिपेंडिंग अपॉन थ्री पैरामीटर्स. बात समझ में आ रही है? इससे आगे आने वाले जितने भी क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म है वहां पर आप देखोगे कि जो स्ट्रोक है वो सिर्फ एक ही पैरामीटर के ऊपर डिपेंड कर रही है. बात समझ में आ रही है? नाउ एवरीबडी इज कंफर्टेबल, एवरीबडी, तुम्हारे पास दो फॉर्मूले आ चुके हैं. यू हैव गॉट टू फॉर्मूलाज. फर्स्ट फॉर्मूला वॉज क्विक रिटर्न रेशियो का. समटाइम्स दे विल give quick return ratio and they will ask cutting angle and return angle. ऐसा कुछ पूछेगा आपसे, angles में खेलेगा. second question जो पूछ सकते हैं that is going to be in stroke. बात समझ में आ रही है? and formula याद करने की जरूरत नहीं है. don't try to memorize these formulas. सिर्फ geometry, if you have understood this geometry easily examination में you can solve it. क्लियर है बेटा? एवरीबडी इज क्लियर आई थिंक टिल दिस पॉइंट. एवरीबडी इज क्लियर? नाउ टेल मी हाउ मच टाइम वी आर लेफ्ट विद. ओके, 30 मिनट्स वी हैव. यहां तक बातें समझ में आ गई हैं तो हम लोग इसकी थोड़ी सी और एनालिसिस कर लेते हैं. लुक हियर बेटा, यहां तक सब बच्चों को बातें क्लियर है. नाउ वी आर गोइंग अ बिट डीपर इनटू दिस क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म. रेशियो वाला नहीं समझ में आ रहा है, अनअकैडमी में प्रोफाइल नहीं दिख रही है. सुरेश जी, अनअकैडमी में प्रोफाइल नहीं दिख रही है, ऐसा कैसे हो सकता है? मे बी जिस दिन पहला कोर्स लॉन्च होगा, जैसे कल का कोर्स बेटा हमारा टेक्निकल रीजंस की वजह से कैंसिल करना पड़ा. सो मे बी सुरेश जी, मे बी जिस दिन पहला कोर्स लॉन्च होगा शायद उस दिन आप देख पाओगे. डोंट वरी, आई एम वर्किंग ऑन दैट इशू. सो है ना, टुडे 6 PM आई कैनॉट प्रॉमिस क्योंकि अभी तक मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है. बट बाई टुमारो, by tomorrow, tomorrow is 30th, so by tomorrow definitely we are going to have one session. कोई दिक्कत नहीं. नहीं दिख रही है, हम दिखेंगे, जरूर दिखेंगे. अंकुर पांडे जी, मैंने बोला कि कई बार एग्जामिनर बदतमीज होता है. कई बार एग्जामिनर, देखो मेरी जान, क्विक रिटर्न रेशियो क्या होता है, अब तक ये बात तुमको क्लियर हो चुकी है. अब तक तुमको यह बात क्लियर हो चुकी है. टिल नाउ यू आर क्लियर कि व्हाट इज क्विक रिटर्न रेशियो. क्विक रिटर्न रेशियो का मतलब होता है बीटा बाय अल्फा, बड़ा एंगल डिवाइड बाय छोटा एंगल. कॉमन सेंस की बात है कि दिस इज गोइंग टू बी 2:1, दिस इज गोइंग टू बी 2:1 और 3:1. बट समटाइम्स एग्जामिनर अगर बदतमीजी के मूड में है और उसने तुमसे बोला कि नहीं, क्विक रिटर्न रेशियो जो है, आई हैव अ क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म वेयर क्विक रिटर्न रेशियो इज 1:2, तो तुम पागल मत हो जाना. तुम डरना नहीं कि अरे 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 ये क्या दे दिया, ये कौन सी मैकेनिज्म है, ये तो क्लास में कवर नहीं की गई. समझ जाना कि एग्जामिनर से गलती हुई है बेटा. क्लियर है? वो 2:1 बोले या 1:2 बोले, यू हैव टू रिमेंबर कि बेटे बड़ा एंगल डिवाइड बाय छोटा एंगल, ये 2:1 ही होगा. बात समझ में आ रही है?
क्लियर है, एग्जामिनर की गलती है। अच्छा, एग्जामिनर पूरा पागल नहीं है, वो ऐसा क्यों बोलता है, वो कभी 2:1 और कभी 1:2 क्यों देता है, ये बातें मैं आपको क्लियर करूंगा, बट इट विल टेक 1 or 2 hours। इट इज गोइंग टू टेक 1 or 2 hours। आफ्टर 2 hours यू विल बी अंडरस्टैंडिंग कि ये 2:1, 1:2 का फंडा क्या है। बट अभी आप सिर्फ इतना समझ लो कि वो ससुराल 2:1 बोले या 1:2 बोले, आपको क्या समझना है, सर बड़ा एंगल डिवाइड बाई छोटा एंगल, ये तो 2:1 ही होगा। दैट्स इट। यस, सनग्लासेस वाला फोटो है भाई, एक डूड सा फोटो आपको दिखाई पड़ेगा, वो हम ही हैं। चलिए, आई विल वर्क ऑन दिस इशू। मैनी स्टूडेंट्स आर हैविंग दिस कंप्लेन कि सर प्रोफाइल नहीं दिख रहा है। डोंट वरी बेटा, आई विल वर्क ऑन दिस इशू टुडे इटसेल्फ। क्लियर है? तब तक के लिए डोंट वरी, आपके पास मेरा नाम पहुंच चुका है, विश्वजीत वर्मा। कोड पहुंच चुका है VERMA वर्मा। इफ यू वॉन्ट टू टेक अन अकेडमी प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, कोड कौन सा यूज करना है वो आपको पता है कि सर VERMA। जैसे ही ये कोड यूज करते हो आपकी लाइफ मस्त हो जाएगी। लुक हेयर। ठीक है बेटा, ओके आयुष, ठीक है, डन, नोटेड। चलिए, लुक एट द बोर्ड, एवरीबडी प्लीज लुक एट द बोर्ड। एनालिसिस पार्ट को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। लेट मी चेक हाउ मच टाइम इज देयर। 137, ओके, वी हैव सफिशिएंट टाइम। लुक बेटा, थोड़ा सा और एनालिसिस में अंदर जा रहे हैं। एंटायर फोकस ऑन द बोर्ड। सिचुएशन क्या है कि सर यू आर हैविंग, मैकेनिज्म कैसा नजर आ रहा है, मैकेनिज्म इज लुकिंग लाइक, ऐसा कुछ मैकेनिज्म आपको दिखाई पड़ रहा है, सर ये मस्त फिक्स लिंक है, एंड देन यू आर हैविंग दिस इज योर क्रैंक, एंड देन यू आर हैविंग दिस इज योर स्लॉटेड लिंक, this is your slotted link, sir this is your fixed link, इसको आपने fix कर रखा है, ये मस्त एक turning pair बन रहा है, ये मस्त एक turning pair बन रहा है। अच्छा, detailed diagram I have already shown, तो अब मैं ऐसा symbolic diagram बनाऊंगा बेटा। here you are having this is a slider, this is a slider, ऐसा कुछ situation दिख रहा है, and at the end आपने क्या कर रखा है, at the end यहाँ पर with the help of turning pair you have a link, जहाँ पर आपने एक ramp connect कर रखी है, ऐसा कुछ। बात समझ में आ रही है बेटा? Is this clear or not? ठीक है, look here, motion कैसा होने वाला है, बात समझ में आ रही है? ऐसा कुछ डायग्राम हम लोगों ने देखा है बेटा, वी हैव जस्ट सीन सिमिलर डायग्राम, ऐसा कुछ डायग्राम वी हैव सीन। लुक हियर माय डियर बेटा, बहुत ध्यान से देखिएगा, दो सिचुएशंस मैंने आपको दिखाई थी। वन कंडीशन वॉज कि वेन one toggle position of this slotted link will be somewhere here tangential to the circle, another toggle position of this slotted link will be somewhere here again tangential to the circle, baat samajh aa rahi hai, and when rocker is at these toggle positions, crank ka position kahan tha bada, crank was somewhere here, another position was, ye ek position dikh raha tha। जिंदगी में तुमसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म के ऊपर, तो फर्स्ट, वेरी फर्स्ट थिंग विच यू हैव टू डू इज यू हैव टू मेक दिस डायग्राम, खट से बना लेना,
एक बार डायग्राम बन गया, एंड पोजिशन बना लेना, टॉगल पोजिशन, वन पोजिशन इज देयर, वन पोजिशन इज हेयर, क्लियर है? उसके बाद आप एनालिसिस स्टार्ट कर सकते हो. ये एंगल, ये पॉइंट क्या था बेटा, दिस वॉज योर बी वन वाला पॉइंट, हेयर यू हैड बी टू वाला पॉइंट, दिस इज समथिंग जिसको हम लोग बोल रहे हैं दिस इज पॉइंट बी, एंड ये वाला पॉइंट आपका सी है. ये जो पॉइंट था दिस इज पॉइंट सी वन, एंड बेटा दिस इज योर पॉइंट सी टू. यही तो कुछ सिचुएशन है. दिस इज योर पॉइंट, ये पॉइंट ओ था, दिस इज योर पॉइंट ए. पॉइंट ओ को हमने बोला है सेंटर ऑफ रोटेशन ऑफ क्रैंक, एंड पॉइंट ए, लेट मी राइट व्हाट इज पॉइंट ओ, दिस इज सेंटर ऑफ रोटेशन ऑफ क्रैंक, एंड दिस पॉइंट ए इज पाइवोट पॉइंट. Pivot point. Pivot point किसका? Pivot point about which slotted link is going to have oscillation. Pivot point about which slotted link oscillates. Look here, look here, look here. Everybody please look here, look here, look at the board. अब मैं थोड़ा सा और detailed analysis कर रहा हूं. Entire focus on the board. ये जो टॉगल पोजीशंस मैंने आपको दिखाई हैं, देखो ये जो आपका क्रैंक है, दिस इज हैविंग कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, ऑलवेज कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से ये रोटेट करता रहेगा. वेयर एज ये जो स्लॉटेड लिंक है बेटा, स्लॉटेड लिंक, दिस इज बिहेविंग एज रॉकर. तो रॉकर का मतलब होता है कि सर ये एट दिस टॉगल पोजिशन इट विल स्टॉप, इट विल हैव एंगुलर वेलोसिटी जीरो, अगेन its speed is going to increase somewhere in between, it will be maximum, and then again it will reduce to zero. Yahan par fir se zero hoga, fir se back direction mein it is going to have motion, fir se iski velocity increase hogi, somewhere in between it will be maximum, and then it will reduce again to zero. Aisa kuch motion ye kar raha hoga. Baat samajh mein aa rahi hai? Fir se aapko ek baar dikha raha hu how this motion is going to look. Ye jo क्रैंक है, दिस क्रैंक इज हैविंग कॉन्स्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से मोशन, वेयर एज ये जो स्लॉटेड लिंक है, स्लॉटेड लिंक का मोशन टॉगल पोजिशन पे जीरो, अगेन हेयर जीरो. बात समझ में आ रही है? सो टॉगल पोजिशन पे इट इज गोइंग टू स्टॉप, समवेयर इन बिटवीन इट इज मैक्सिमम, अगेन स्टॉप, फिर से मैक्सिमम बीच में कहीं, और फिर से कुछ इस तरीके से मोशन हो रहा है. स्लॉटेड लिंक का ये जो मोशन है टॉगल पोजीशन पे, एट वन एंड इट इज जीरो, अगेन इट्स वेलोसिटी स्टार्ट्स इंक्रीजिंग, समवेयर इन बिटवीन इट इज मैक्सिमम, एंड देन स्लोली डिक्रीजेस टू जीरो, हियर जीरो, अगेन इट स्टार्ट्स टू इंक्रीज, समवेयर इन बिटवीन इट इज मैक्सिमम, एंड देन स्लोली डिक्रीजेस टू जीरो. ये जो मोशन है, दिस मोशन इज समथिंग विच आई एम सेइंग एज दिस इज योर सिंपल हार्मोनिक मोशन. ये ही है जिसको आप लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन बोलते हो, स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो, इंक्रीजिंग टू सम मैक्सिमम वैल्यू, अगेन डिक्रीजिंग टू जीरो, एंड देन बैक डायरेक्शन में अगेन इंक्रीजिंग, रिवर्स डायरेक्शन में अगेन इंक्रीजिंग टू सम मैक्सिमम वैल्यू, वैल्यू अगेन डिक्रीजिंग टू जीरो वैल्यू. बात समझ में आ रही है? दिस मोशन इज समथिंग विच आई एम कॉलिंग एज सिंपल हार्मोनिक मोशन. तो यहां पर जो स्लॉटेड लिंक है, दिस स्लॉटेड लिंक इज गोइंग टू हैव सिंपल हार्मोनिक मोशन. स्लॉटेड लिंक का जो मोशन है, स्लॉटेड लिंक मोशन, स्लॉटेड लिंक इज डूइंग सिंपल हार्मोनिक मोशन बेटा, सिंपल हार्मोनिक मोशन, साइनोसोडल मोशन कर रहा होगा. और ये बात कॉमन सेंस की है कि अगर कोई एक बॉडी विच इज डूइंग सिंपल हार्मोनिक मोशन, बहुत ध्यान से देखिएगा, अगर कोई एक बॉडी सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रही है, यानी कि अगर इसका वेलोसिटी साइन के फॉर्म में है, साइन कर्व के फॉर्म में है, तो कैन यू फील इसका जो एक्सिलरेशन होगा विच इज एक्चुअली डीवी बाई डीटी, तो फिर जैसे ही डिफरेंशिएट करोगे तो एक्सिलरेशन विल बी इन द फॉर्म ऑफ कॉस. ये बात समझ में आ रही है? ये सिंपल हार्मोनिक मोशन की ब्यूटी है कि सर एनी पार्टिकल, एनी बॉडी विच इज डूइंग सिंपल हार्मोनिक मोशन, सो इसका वेलोसिटी साइन कर्व है, साइन कर्व के फॉर्म में है, तो इट्स एक्सिलरेशन विल बी इन द फॉर्म ऑफ कॉस कर्व. बात समझ में आ रही है? सिंपल सी बातें हैं, कॉमन सेंस वाली बातें हैं. अच्छा, अगर ये बातें समझ में आ रही हैं तो मैं आपको दिखा सकता हूं कि ये जो स्लॉटेड लिंक है, इसका मोशन और कैसा हो रहा होगा. बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत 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 ध्यान से. लेट मी रिमूव सर्टन थिंग्स ओवर हियर.
कुछ चीजें हटा रहा हूं। ओके, ये भी पोर्शन मैं रिमूव कर रहा हूं बेटा। आज के इस लेक्चर के नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में कम मिलेंगे, आपको खुद से नोट्स बनाने पड़ेंगे बेटा। अच्छा, लुक हेयर बेटा, देखो कितने बच्चों को यह बात समझ में आ रही है कि सर व्हेन दिस स्लॉटेड लिंक, देखो क्रैंक इज ऑलवेज रोटेटिंग विद ओमेगा एंगल वेलोसिटी, बट व्हेन दिस स्लॉटेड लिंक इज एट वन एक्सट्रीम पोजीशन, वन टॉगल पोजीशन, ये जो दिखाई है मैंने, दिस इज टॉगल पोजीशन, दिस इज ऑल्सो टॉगल पोजीशन, सो व्हेन दिस स्लॉटेड लिंक इज एट दिस टॉगल पोजीशन, यहां पर इसका एंगुलर वेलोसिटी इज गोइंग टू बी जीरो, एंगुलर वेलोसिटी यहां पर जीरो होगा, एंड देन स्लोली इट स्टार्ट्स मूविंग फ्रॉम C1 टू C2 जा रहा है, एंड समवेयर इन बिटवीन, जैसे ही ये जो स्लॉटेड लिंक है ये इन बिटवीन कहीं पहुंचेगा, जैसे ही ये इन बिटवीन कहीं पर पहुंचेगा, हाउ मेनी ऑफ यू कैन फील कि सर इसका वेलोसिटी मैक्सिमम हो गया है। मान लेते हैं कि एट दिस इंस्टेंट, जिस समय इसका वेलोसिटी मैक्सिमम है, ये जो स्लॉटेड लिंक है ऑब्वियस सी बात है इट इज एग्जैक्टली एट मिड पोजीशन, यानी कि जिस समय पॉइंट सी, ये जो पॉइंट सी है आपका, व्हेन दिस पॉइंट सी इज समवेयर हेयर एट C3 पोजीशन, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक इज मैक्सिमम, एंड देन स्लोली स्लोली इट स्टार्ट्स डिक्रीजिंग, एंड हेयर अगेन एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक बिकम जीरो, तो फिर से ये यहां पर आते आते जीरो हो जा रहा है। बहुत ध्यान से समझिएगा बेटा, बहुत ध्यान से, अगेन यहां पर जैसे ही जीरो हुआ फिर से ये वापस जाएगा, एंड जैसे C2 पे दिस इज जीरो, एंड देन फिर से ये वापस आ रहा है, फिर से जिस समय ये मिड पोजीशन पे होगा, एट द टाइम जिस समय स्लॉटेड लिंक फिर से मिड पोजीशन पे है, यानी कि पॉइंट सी इज अगेन C4 पॉइंट, समवेयर हेयर C4 पॉइंट पे है, इसका वेलोसिटी फिर से मैक्सिमम है, एंड देन वेलोसिटी अगेन स्लोली स्लोली डिक्रीजेस टू जीरो, जैसे ही ये फिर से C1 पे आता है अगेन इसकी वेलोसिटी जीरो हो रही है। ये बातें समझ में आ रही हैं? लुक हेयर मेरी जान, लुक हेयर, वेलोसिटी जीरो हेयर, B1 टू B2 मूवमेंट हो रहा है, B1 टू B2 मूवमेंट हो रहा है, सो इट इज गोइंग टू मूव फ्रॉम C1 टू C2, इन बिटवीन जैसे ही ये जो सी पॉइंट है ये C3 पोजीशन पे पहुंचेगा, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक इज गोइंग टू बी मैक्सिमम, एंड देन स्लोली इट विल डिक्रीज टू जीरो वैल्यू, फिर से जैसे ही ये B2 से B1 पहुंच रहा है इट विल मूव फ्रॉम C2 टू C1, बट जैसे ही ये इन बिटवीन कहीं C4 पोजीशन पे पहुंचेगा अगेन इसका वेलोसिटी मैक्सिमम होगा, एंड देन इट विल रिड्यूस टू जीरो वैल्यू। बात समझ में आ रही है? कॉमन सेंस वाली बातें हैं बेटा। अच्छा, लेट मी राइट कि टॉगल पोजीशन पे, एट दिस टॉगल पोजीशन एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक कितना होगा बेटा? एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक विल बी जीरो, यहां भी एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक इज गोइंग टू बी जीरो। C3 पोजीशन, C4 पोजीशन, बहुत ध्यान से समझिए। C3 पोजीशन का मतलब क्या है कि when this crank is traveling this beta angle, यानी कि फॉरवर्ड स्ट्रोक की बात कर रहा हूं, when this crank is moving from this position to this position, यानी कि जिस समय बीटा एंगल ट्रेवल हो रहा है, यानी कि C1 से C2 मूवमेंट हो रहा है, कटिंग स्ट्रोक हो रहा है, जिस समय स्लॉटेड लिंक मिड पोजीशन पे आएगा एट दैट टाइम इसका एंगुलर वेलोसिटी मैक्सिमम होगा। बात समझ में आ रही है? यानी कि फॉरवर्ड स्ट्रोक का मैक्सिमम मिल गया है आपको। अच्छा, C2 पे आते आते ये जीरो हो गया फिर से। जैसे ही क्रैंक ये जो अल्फा एंगल ट्रेवल कर रहा है, यानी कि रिटर्न स्ट्रोक एंगल B2 से B1, तो फिर से ये स्लॉटेड लिंक वापस मूव कर रहा है, एंड जैसे ही ये इन बिटवीन पहुंचेगा फिर से इसकी स्पीड मैक्सिमम हो रही है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? चैट बॉक्स में बता दीजिए कि ये बातें आपको समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं। सभी लोग जिंदा हैं? यस बेटा। अगर मैं इसको ग्राफिकली आपको मैं शो करूं, बहुत ध्यान से देखिएगा। आई एम शोइंग वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी मैं शो कर रहा हूं, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक विद रिस्पेक्ट टू एंगल। यहां पर मैं आपको एंगल शो कर रहा हूं फॉर वन कंप्लीट साइकिल ऑफ क्रैंक। ये जो क्रैंक है 360 डिग्री के लिए मैं बात कर रहा हूं, स्टार्टिंग फ्रॉम 0 to 360 डिग्री। मान लेते हैं 0 to 360 डिग्री कहीं यहां पर है, 0 to 360 डिग्री यहां पर है, बीटा एंगल में कैसा मोशन है एंड अल्फा एंगल में कैसा मोशन है वो दिखा रहा हूं। बहुत ध्यान से
सर मान लेते हैं जीरो से लेकर के दिस पोजिशन, ये जो डिस्टेंस है दिस इज कॉल्ड एज बीटा एंगल, ये बीटा ड्यूरेशन है कटिंग स्ट्रोक में जितना एंगल ट्रेवल किया है, एंड ये जो छोटू सा एंगल मैंने बनाया है दिस इज अल्फा ड्यूरेशन, अल्फा मतलब रिटर्न स्ट्रोक में वॉट एवर एंगल इट हैज ट्रेवल्ड। क्लियर है बेटा? अब देखो, अरे मेरी जान ये देखो, क्रैंक का एंगुलर वेलोसिटी तो कांस्टेंट है, वो नहीं शो कर रहा हूं मैं, आई एम नॉट शोइंग दैट, आई एम शोइंग कि एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक कैसे मूव, कैसे चेंज हो रहा है। बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत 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 ध्यान से। लुक हियर बेटा, फ्रॉम B1 टू B2 बीटा एंगल ट्रेवल करते टाइम, सो स्टार्टिंग में एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लिंक इज जीरो, स्लोली स्लोली इट विल बिल्ड अप, इट विल बिकम मैक्सिमम, एंड देन स्लोली इट विल डिक्रीज टू जीरो अगेन। सो लेट अस ड्रॉ इट स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो, स्लोली स्लोली इट विल इंक्रीज सम मैक्सिमम वैल्यू एंड देन अगेन इट विल डिक्रीज। बात समझ में आ रही है? वेलोसिटी स्लोली स्लोली इंक्रीज कर रही है एंड देन डिक्रीज करते करते फिर से जीरो। बात समझ में आ रही है? B1 पे इट वॉज जीरो, समवेयर इन बिटवीन मैक्सिमम हुई एंड फिर से इट हैज बिकम जीरो। नाउ रिटर्न स्ट्रोक की बात कर रहा हूं, वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में, नेगेटिव डायरेक्शन में, फ्रॉम B2 टू B1 जिस समय क्रैंक ट्रेवल कर रहा है, सो B2 पे अगेन वेलोसिटी इज जीरो, वेलोसिटी इज जीरो, एंड देन स्लोली स्लोली व्हेन दिस स्लॉटेड लिंक हैज अगेन बिकम वर्टिकल, इसका वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी विल बी मैक्सिमम मैक्सिमम एंड देन अगेन रिड्यूस टू जीरो, अगेन रिड्यूस टू जीरो। बात समझ में आ रही है? रिटर्न स्ट्रोक में इट विल रीच टू सम मैक्सिमम वैल्यू एंड अगेन इट विल डिक्रीज टू जीरो। अच्छा, कॉमन सेंस वाली बात है, कॉमन सेंस वाली बात है। देखो स्लॉटेड लिंक का वेलोसिटी, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से, स्लॉटेड लिंक का वेलोसिटी स्टार्टिंग फ्रॉम हेयर जीरो वेलोसिटी से स्टार्ट करके बीच में सम मैक्सिमम एंड देन अगेन जीरो, रिटर्न में फॉरवर्ड स्ट्रोक देखना, जीरो से स्टार्ट करके, जीरो से स्टार्ट करके इट इज इंक्रीजिंग मैक्सिमम हेयर एंड अगेन डिक्रीजिंग टू जीरो, एंड रिटर्न में अगेन स्टार्टिंग फ्रॉम हेयर जीरो, समवेयर हेयर मैक्सिमम एंड देन जीरो। कितने बच्चों को यह बात समझ में आ रही है कि सर फॉरवर्ड में एक बार मैक्सिमम हुआ है, रिटर्न में भी एक बार मैक्सिमम हुआ है, एंड कॉमन सेंस की बात कि सर फॉरवर्ड में जो मैक्सिमम हुआ है एज कंपेयर टू रिटर्न में जो मैक्सिमम हुआ है, आउट ऑफ दीज टू मैक्सिमम विच इज गोइंग टू बी लार्जर, विच इज गोइंग टू बी लार्जर। अरे फॉरवर्ड स्ट्रोक स्लोली हुआ है तो फॉरवर्ड का जो मैक्सिमम स्पीड है वो कम होगा, रिटर्न फास्ट हुआ है तो रिटर्न का मैक्सिमम स्पीड इज गोइंग टू बी हाई। बात समझ में आ रही है? यस और नो बेटा? यस और नो? एंड सेम थिंग आई हैव शोन हियर आल्सो, सेम थिंग आई हैव शोन हियर आल्सो, फॉरवर्ड स्ट्रोक में स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो टू सम मैक्सिमम वैल्यू एंड देन जीरो, रिटर्न में बहुत कम टाइम में इट हैज टू ट्रेवल सेम डिस्टेंस, तो रिटर्न में स्पीड देख रहे हैं कितना तेजी से मैक्सिमम हुआ है एंड देन जीरो हुआ है। बात समझ में आ रही है? वेलोसिटी दिखेगी कैसी वो बात समझ में आ गई है? ये बातें समझ में आ रही हैं सबको या नहीं, ये बात मुझे आप लोग बता दीजिए। C3 वो पॉइंट है जहां पर एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर मैक्सिमम होगा फॉरवर्ड स्ट्रोक में, फॉरवर्ड स्ट्रोक वाला। बात समझ में आ रही है? वेयर एज C4 वो पॉइंट है, C4 वो पॉइंट है वेयर अगेन एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर मैक्सिमम हुआ है, बट ये अब रिटर्न स्ट्रोक की बातें हो रही हैं। यस और नो बेटा? एवरीबडी इज क्लियर टिल दिस पॉइंट? कॉमन सेंस की बात है भाई, लिंक मूव कर रहा है, दिस इज अ लिंक, जीरो बिटवीन टू टॉगल पोजिशन इट इज मूविंग, जीरो टू सम मैक्सिमम एंड अगेन जीरो, रिटर्न में खट से वापस। बात समझ में आ रही है? तो एक बार फॉरवर्ड में इट हैज अटेंड मैक्सिमम वैल्यू एंड एक बार रिटर्न में इट हैज अटेंड मैक्सिमम वैल्यू। कॉमन सेंस की बात है कि सर रिटर्न स्ट्रोक थोड़ा सा फास्ट हुआ है तो रिटर्न स्ट्रोक का मैक्सिमम वैल्यू फॉरवर्ड के मैक्सिमम वैल्यू से ज्यादा होगा। इज दिस क्लियर और नॉट? इज दिस क्लियर और नॉट? कितने लोग जिंदा हैं ये बता दीजिए, हाउ मेनी पीपल आर स्टिल जिंदा ये बता दीजिए। ये बातें समझ में आ रही हैं? देखो कॉमन सेंस की बातें हो रही हैं। अभी तक मैंने आई हैव नॉट डन एनी मैथमेटिक्स हेयर। इफ यू क्लियरली फील दिस डायग्राम कॉमन सेंस से, बाय यूजिंग कॉमन सेंस यू कैन मेक दिस डायग्राम कि भाई सर साइनोसोडल मोशन हो रही है, सिंपल हार्मोनिक मोशन हो रही है, जीरो से मैक्सिमम एंड देन जीरो,
अपोजिट डायरेक्शन में मैक्सिमम एंड देन जीरो. बात समझ में आ रही है? दिस डायग्राम कॉमन, यूजिंग कॉमन सेंस आई हैव मेड दिस डायग्राम. ये क्या है? दिस इज शोइंग हाउ एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर, हाउ एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर इज चेंजिंग. ये बातें आपको समझ में आ रही हैं. क्लियर है बेटा? ठीक है. अच्छा, इसके बाद जो क्लास होगी 2:30 पे शार्प, ये बातें समझ में आ गई हैं कि सर एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर मैक्सिमम ड्यूरिंग फॉरवर्ड स्ट्रोक इट विल बी लेस देन एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर मैक्सिमम ड्यूरिंग रिटर्न स्ट्रोक. ये बातें तो कॉमन सेंस की हैं. अरे भैया रिटर्न स्ट्रोक थोड़ा फास्ट हो रहा है ना, कॉमन सेंस वाली बात है. यस यस, साइकिल का टाइम पीरियड इज 2π 360 डिग्री के बाद साइकिल खुद को रिपीट कर रही है. दैट्स व्हाई आई हैव शोन दिस डायग्राम, दैट्स व्हाई आई हैव शोन दिस डायग्राम फॉर 360 डिग्री एंगल. 360 डिग्री एंगल बीटा प्लस अल्फा दिस इज नथिंग बट 360 डिग्री. देखो बेटा, डायग्राम की खूबसूरती को अप्रिशिएट करिए. दैट 360 डायग्राम में कटिंग स्ट्रोक एंगल आई हैव शोन लार्ज, रिटर्न स्ट्रोक एंगल आई हैव शोन स्मॉल. Appreciate the beauty. 360 degree for one complete cycle I have shown. देखो इतनी देर में कटिंग हो रही है, और जब कटिंग हो रही है तो किस तरीके से ओमेगा ऑफ स्लॉटेड एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर, हाउ इट इज गोइंग टू चेंज, आई हैव शोन. रिटर्न में कैसा हो रहा है, आई हैव शोन. प्रियांश सिंह, डोंट वरी, क्वेश्चंस भी होंगे बट पहले कॉन्सेप्ट को फील करो. और एक बार ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया फिर क्वेश्चन मैं नहीं करूंगा, मैं तो सिर्फ क्वेश्चन दिखाऊंगा, आंसर्स आप लोगों को देने हैं बेटा. क्लियर है? आई होप एवरीवन इज क्लियर. टिल दिस मोमेंट आई होप एवरीवन इज क्लियर. 2:30 पे वी आर गोइंग टू अगेन स्टार्ट द क्लास, और उस क्लास में मैं आपको दिखाऊंगा कि वेलोसिटीज क्वालिटेटिवली तो मैंने पता कर ली है दैट फॉरवर्ड स्ट्रोक में वेलोसिटी मैक्सिमम इज गोइंग टू बी लेस एज कंपेयर टू. ये बात समझ में आ रही है? ये जो है दिस मैक्सिमम, व्हाट इज दिस मैक्सिमम, दिस इज एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर मैक्सिमम ऑफ फॉरवर्ड स्ट्रोक. एंड व्हाट इज दिस मैक्सिमम बेटा, व्हाट इज दिस मैक्सिमम, दिस इज एंगुलर वेलोसिटी ऑफ स्लॉटेड लीवर मैक्सिमम ड्यूरिंग रिटर्न स्ट्रोक. बट ये एक्चुअली वेलोसिटी कितनी होती है एंड हाउ वी आर गोइंग टू कैलकुलेट दीज वेलोसिटीज, ये मैं आपको निकालना बताऊंगा व्हेन वी आर गोइंग टू मीट एट 2:30 पे जब मिलेंगे तो मैं आपको ये दिखाऊंगा. एग्जामिनेशन में सिंपल क्वेश्चन विल बी आस्क्ड क्विक रिटर्न रेशियो के बेसिस पे. टफ क्वेश्चन जब भी बनेगा वो यहां से क्वेश्चन पूछने वाला है. बात समझ में आ रही है? एंड वंस यू आर क्लियर विद दीज कॉन्सेप्ट सो आप गेट का 2 mark क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकते हो, IES के सब्जेक्टिव सॉल्व कर सकते हो, IAS के सब्जेक्टिव सॉल्व कर सकते हो. बात समझ में आ रही है? देवराज जी, फर्स्ट चैप्टर मैंने बोला था सिंपल मैकेनिज्म, बहुत बड़ा चैप्टर है, अभी वही चल रहा है. ठीक है, सो वी विल स्टॉप हेयर टिल दैट टाइम बेटे. ये दिस इज द टेलीग्राम चैनल, लिंक आप लोगों के सामने है, कोई इंडिविजुअल चैनल नहीं है. आई एम मेंबर ऑफ दिस टेलीग्राम चैनल ऑल्सो. देर इज फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा. फेसबुक ग्रुप को मैंने भी ज्वाइन कर रखा है. सारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको यहां पर मिलते रहेंगे. ये वही टेलीग्राम चैनल है बेटा वेयर आई विल बी कीप ऑन पोस्टिंग ऑल माई PDFs. और कभी कोई क्लास अनाउंस की है या फिर कभी कोई क्लास कैंसिल हुई है, सो यू विल ऑल्सो गेट दोज मैसेजेस ऑन दिस टेलीग्राम चैनल बेटा. क्लियर है? सो जो बच्चे आज पहली बार इस YouTube चैनल को देख रहे हैं, आप मुझसे बात कर रहे हैं अन अकेडमी गेट MEPIXE चैनल से. देर आर सम रीजनल लैंग्वेजेस में भी बहुत सारे चैनल्स हैं. अन अकेडमी गेट तेलुगु इज देयर,
एसएससी के लिए भी वी हैव स्पेसिफिक चैनल, तो आप अपने सारे दोस्तों को बता दीजिए कि भैया यहाँ पर बहुत कुछ है, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी है, सिविल इंजीनियरिंग वालों के लिए भी है ना, कंप्यूटर साइंस वालों के लिए भी है, इलेक्ट्रिकल के लिए भी, सब कुछ है, आप जिस नाम लो सबकी प्रॉब्लम यहीं पर सॉल्व होगी। सो टिल दैट टाइम आई थिंक हमारा टाइम इज ऑलमोस्ट ओवर, सो टिल दैट टाइम 2:30 शार्प वी आर गोइंग टू मीट। जितने बच्चे अनअकैडमी प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेने वाले हैं, ध्यान रखिए अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन फी इज गोइंग टू इंक्रीज। कब होगी एग्जैक्टली कब होगी नहीं कह सकते, बट दिस इज गोइंग टू हैपन वेरी वेरी सून। हो सकता है जिस समय मैं आपसे बात कर रहा हूं थोड़ी देर में नोटिफिकेशन आ जाए कि भाई इंक्रीज हो चुका है। जितने पैसों में आज आपको 2 साल का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, हो सकता है आप फी इंक्रीज होने के बाद 1 साल का सब्सक्रिप्शन भी परचेज ना कर पाओ। सो दिस इज द राइट टाइम, अभी नहीं तो कभी नहीं, आप अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन या फिर आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। आई विल रिकमेंड 1 ईयर और 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन। जिस समय आप लोग सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, ध्यान रखिएगा कोड यू हैव टू यूज VERMA। क्यों यूज करना है ये कोड बेटे? 2 बेनिफिट है। पहला तो बेनिफिट ये कि आपकी फी इमीडिएटली ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाएगी, ड्रास्टिकली इट इज गोइंग टू रिड्यूस। दूसरा बेनिफिट ये होगा कि विश्वजीत सर, विश्वजीत वर्मा, यानी कि मैं जितने भी क्लासेस लेने वाला हूं, टॉम सॉम प्रोडक्शन मटेरियल साइंस, ऑल दीज क्लासेस यू कैन एक्सेस लाइव, एंजॉय कर सकते हो। बात समझ में आ रही है? अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो बेटे देयर आर ह्यूज चांसेस कि आपको सीधा मतलब विश्वजीत वर्मा ही आपका मेंटर पर्सनल कोच अलॉट कर दिया जाए, ठीक है? सो डोंट फॉरगेट, करना सिर्फ इतना है कि आपको VERMA कोड यूज करना है। सो टिल दैट टाइम फॉर नेक्स्ट 30 मिनट वी आर गोइंग टू टेक अ ब्रेक, आफ्टर ब्रेक शार्प 2:30 आई विल स्टार्ट। टिल दैट टाइम एंजॉय करते रहिए, हेल्दी रहिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, दोस्तों को बताते रहिए कि थ्योरी ऑफ मशीन कौन पढ़ा रहा है, विश्वजीत वर्मा। टिल दैट टाइम गुड बाय, लव यू ऑल।